an academy. Let's crack it. Let's crack it and ESA with India's largest learning platform. Get plus subscription and access unlimited live and recorded courses from India's top educators. This is the brief introduction about me. Graduated from YMC University of Science and Technology, Faridabad. Pursuing M.Tech from IIT Bombay, cleared GATE with All India Rank 377. Ex-faculty Diwani IAS and GATE Point. More than 1 year of online teaching experience. Friends, you can download Unacademy's learning app. These are the benefits you will be getting if you download Unacademy's learning app, like daily live classes you will be getting, live tests and quizzes, your course will be completed in a proper organized way, and you will be getting unlimited access of live and recorded courses. So these are the benefits of Unacademy's learning app you will be getting. So you can download Unacademy's learning app. Apart from that, on special class, there is a new initiative, that is Master Blaster series is going on. That is 10,000 question practice series. And all the top educators are teaching there. This series is for all the branches like mechanical, civil, electrical, electronics. You can enroll and you can practice 10,000 MCQs. Invite code that you can use, that is RCSK. Apart from that, this is the batch for your civil engineering, GATE 2022. And as well as for all the branches like civil, electrical, mechanical, there are different new batches are launched. You can enroll in any of the batch and you can study from top educators of the country. For this batch, this is your batch J for mechanical engineering. As you can check here, in this batch, all the top educators are teaching. This batch is for GATE 2022 Evolve batch. It has already started. You can enroll in this batch and you can study from the top educators, as well as the invite code that can you can use for maximum discount, as well as my guidance during the exam preparation, that you can use RCSK. And if you will enroll, you will be studying from top educators, as well as you will be getting live classes. Apart from the live classes, you will be getting live test and quizzes, and your course will be completed in a proper organized way, and you will be getting unlimited access of live and recorded courses. So these are the benefits of Unacademy Plus subscription you will be getting. There is one more subscription plan, that is Iconic. In the Iconic, you will be getting a personal coach, means you will be guided by personal mentor. Personal coach will be guiding you during your exam preparation. You will be getting preparation strategy and learning resources. Questions and practice sessions you will be getting for mains exam, and all the benefits of plus subscription you will be getting in Iconic also. So these are the benefits of Unacademy Iconic subscription. Apart from that, on Unacademy, these are the features of plus as well as Iconic plan, like India's top educators, interactive live classes, structured course, live classes you are getting, live tests which are conducted, personal coach and personalized test analysis, study planner, and already prepared study material. So these are the benefits of Unacademy Iconic subscription you will be getting in Unacademy Iconic. The plans which are available, like 1 month, 3 month, 6 month, these are the plans which are available. So you can enroll by using the same code RCSK. And in Iconic, these two plans which are available, 12 month and 24 months. And this is the code that you can use for my guidance as well as maximum discount. If you are planning to enroll, you can also participate in Unacademy Combat and you can win scholarship test. Enrollment in Combat is completely free of cost. You can register. The link is given in the description box. It is your weekly practice test and you can also win scholarships from this test. So largest competition test it is. Your 60 minute test will be there. All India live ranking you will be getting, and the timing will be 11 a.m. on our next Sunday. So the prices are like this. If your rank is 1 to 3, you are getting free of cost plus subscription. If your rank is 4 to 10, then 75% off on your subscription. 11 to 50, then 50% off. So these are the benefits you will be getting of Unacademy Combat if you participate there. आज का जो हमारा सेशन रहने वाला है, इन दिस सेशन वी विल बी फिनिशिंग योर 100 एमसीक्यूज ऑफ वेल्डिंग. कल हमने मेटल कास्टिंग के 100 एमसीक्यूज प्रैक्टिस किए थे. टुडे वी विल बी फिनिशिंग मेटल कास्टिंग. हम ऑलरेडी फिनिश कर चुके हैं यस्टरडे 100 एमसीक्यूज, एंड टुडे वी विल बी फिनिशिंग योर वेल्डिंग प्रोसेसेस. कंप्लीट 100 एमसीक्यूज टुडे वी विल प्रैक्टिस, एंड अपार्ट फ्रॉम दैट डे आफ्टर टुमारो. So tomorrow we will be finishing your machine tools, then your metal cutting chalega, then your metal forming. So like this, we will be finishing your complete process, complete part of manufacturing we will be finishing during in our next three
next 4 days, right? So yesterday we finished this, today we are finishing this, or in next 3 days we will be finishing machine tool, metal cutting and metal forming MCQs complete. चलेगा तो यहाँ पे if you will practice this, then you can revise all these questions of your, if you revise all these questions, then it would be very helpful for your all upcoming PSU exams as well as ESC exams. जो भी लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा. वी विल बी प्रैक्टिसिंग मोर देन 100 एमसीक्यूज हियर. चलेगा, ये पहला क्वेश्चन है, सभी को क्लियर है कॉन्सेप्ट. चलिए आंसर आ चुका, प्रिंसिपल मटेरियल दैट इज यूज्ड इन योर सोल्डरिंग. तो सोल्डरिंग में कौन कौन सा मटेरियल यहाँ पे यूज होता है ये आप सभी को बता देना. हाँ, तो जैसे ही कुछ लोग आंसर करेंगे मुझे आइडिया हो जाएगा कि हाँ अभी जैसे ही आंसर आ जाएगा कुछ लोगों का, तो उससे मुझे आइडिया लग जाएगा कि हाँ आपको इनफ टाइम मिल गया है. एंड देन वी विल बी स्विचिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन वेरी फास्ट, वेरी क्विकली. वी विल बी फिनिशिंग लॉट ऑफ क्वेश्चन. सो वॉट आर द मटेरियल्स दैट आर यूज इन सोल्डरिंग. तो ये सभी को पता है, ये सब आपके वेल्डिंग के प्रोसेसेस होते हैं, सोल्डरिंग, ब्रेजिंग, ये सारे प्रोसेसेस. बहुत बढ़िया, तो एब्सोल्युटली सही है ए ऑप्शन सभी का. यहाँ पे जो सोल्डरिंग वाला जो मेथड है दैट इज ऑब्वियसली योर वेल्डिंग प्रोसेस. चलिए, और जो यहाँ पे जो सोल्डर यूज होता है, दिस सोल्डर इज योर अलॉय ऑफ लेड एंड टिन. तो ऑब्वियसली आपका जो करेक्ट आंसर होगा, ये जो मटेरियल्स यूज होंगे आपका सोल्डरिंग में, दैट आर योर लेड एंड टिन. तो ऑप्शन जो ए है बिल्कुल करेक्ट है. चलेगा, तो इस तरीके से आपको, और दूसरा देखो टेम्परेचर का भी यहाँ पे लिखा हुआ है कि सोल्डरिंग के केस में जो टेम्परेचर यहाँ पे होगा दैट इज योर लेस देन 450 डिग्री सेल्सियस. चलेगा, तो फिलर मटेरियल, चलिए वो टेम्परेचर इज बिलो 450 डिग्री सेल्सियस दैट यू आर यूजिंग. लेकिन ब्रेजिंग में जो होगा दैट विल बी मोर देन 450 डिग्री सेल्सियस. तो ये दोनों पॉइंट्स इंपॉर्टेंट थे. नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर टू. लाइक दिस वी विल बी फिनिशिंग ऑल दीज क्वेश्चन विच आर वेरी हेल्पफुल फॉर योर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू एज वेल. चलिए, और यहां से आपको तो हिंट भी मिल जाएगा. चलेगा, तो दिस इज द नेक्स्ट प्रॉब्लम. आई होप क्वेश्चन इज एब्सोल्युटली क्लियर. नेक्स्ट प्रॉब्लम इज आपको इनिशियली मतलब 10 to 20 सेकेंड्स के आसपास आपको मिलेंगे, जिसमें आपको बस लाइव चैट में आंसर लिख देना है. उसके बाद मैं आपको हल्का सा यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूंगा, क्योंकि सॉल्यूशंस भी हैं हर क्वेश्चन के. चलेगा, टेम्परेचर वाला कॉन्सेप्ट अभी हमने डिस्कस किया था कि एट व्हाट टेम्परेचर योर ब्रेजिंग प्रोसेस इज कैरीड आउट. तो लेस देन यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली रेंज आपको देखना, 450 डिग्री सेल्सियस देखो इस रेंज पे लाई कर रहा है. एट दिस रेंज योर 450 इज लाइंग, तो इसलिए करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा. तो सभी को पता है इन योर ब्रेजिंग प्रोसेस जो मेल्टिंग पॉइंट होगा किसका, फिलर मटेरियल का, 450 से ज्यादा होना चाहिए, 430 से आपका ऑब्वियसली ज्यादा होना चाहिए, लेकिन दैट शुड बी लेस देन योर मेल्टिंग पॉइंट ऑफ योर बेस मटेरियल. ये जो रेंज जो लाई करेगा, किस रेंज में लाई करेगा यहाँ पे टेम्परेचर, इस रेंज में. चलिए, और यहाँ पे जो फिलर मटेरियल जो यूज होगा, देखो ब्रेजिंग वाला रिवर्स होता है, ब्रेजिंग वाले में आपका जो फिलर मटेरियल होगा दैट विल बी ऑफ द कॉपर, जिंक, सिल्वर. चलिए, और जो फ्लक्स यूज होगा उसे बोरेक्स बोलते हैं. तो इस तरीके से, तो ये जो सोल्डरिंग हम डिस्कस कर रहे थे उससे हल्का सा ऑपोजिट है, सोल्डरिंग से उल्टा है. देखो यहाँ पे बिलो 450 है, यहाँ पे अबव 450 है. चलिए, सो दिस इज द नेक्स्ट क्वेश्चन. इसी तरीके से हम 100 क्वेश्चंस फिनिश कर लेंगे वन बाय वन. वी विल बी फिनिशिंग ऑल द 100 एमसीक्यूज. तो बस दोनों में, ब्रेजिंग और आपका सोल्डरिंग में, फिलर मटेरियल ध्यान रखिए और टेम्परेचर रेंज ध्यान रखिए. चलेगा, दिस इज द नेक्स्ट वन.
जो भी लोग देखिए न्यू है, वी आर गोइंग टू प्रैक्टिस योर 100 एमसीक्यूज एंड दैट आर वेरी हेल्पफुल फॉर योर पीएसयू एग्जाम्स। तो मिग वेल्डिंग में जो मेटल है दैट इज ट्रांसफर्ड इन द फॉर्म ऑफ, तो ये बहुत ही स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। चलेगा, कुछ लोग ए बता रहे हैं, कुछ लोग बी बता रहे हैं, चलेगा। तो फाइन स्प्रे बिल्कुल सही है, बी वाले। इन योर मिग वेल्डिंग योर मेटल इज ट्रांसफर्ड इन द फॉर्म ऑफ फाइन स्प्रे ऑफ मेटल, एब्सोल्युटली करेक्ट। चलिए, तो दैट वी हैव डिस्कस्ड। इसी तरीके से हम सारे क्वेश्चन यहाँ पे प्रैक्टिस कर लेने वाले हैं एंड दैट वुड बी कंप्लीटली रिवाइजिंग योर वेल्डिंग पार्ट, राइट। चलेगा, दिस इज द नेक्स्ट क्वेश्चन। इलेक्ट्रोड की कोटिंग के लिए हम कौन सा मटेरियल यूज करेंगे, विच मटेरियल यू आर यूजिंग फॉर कोटिंग ऑफ इलेक्ट्रोड। क्वेश्चन प्रैक्टिस है यहाँ पे आपका, आप कंप्लीट क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, आपको एनालाइज होगा, यू विल बी एबल टू एनालाइज कि हाउ मेनी क्वेश्चन यू आर एबल टू रिकॉल, दैट विल गिव यू अ फेयर आइडिया एंड यू विल एबल टू गेट ए आइडिया कि हाउ फास्ट यू आर एबल टू आंसर, बिकॉज लाइव चैट में आप देखोगे कि योर कॉम्पिटिटर्स आर ऑल्सो एबल टू आंसर, तो आपको पता चलेगा कि हाउ फास्ट और हाउ मच इज द कॉम्पिटिशन इन द मार्केट। सो लाइक दिस यू कैन कॉम्पीट विद योर फ्रेंड्स। चलेगा, द मटेरियल यहाँ पे इलेक्ट्रोड की कॉटिंग के लिए जो हम मटेरियल यूज करेंगे दैट इज योअर फ्लक्स, तो ये आपको पता है, और फ्लक्स का डेफिनेशन भी यहाँ पे लिखा हुआ है, that is used for coating of electrode. So in your welding processes, आपको ऑलरेडी पता है कि these certain flux we are using it. So these are basically the oxides that remains on the surface and that trap in the solidifying metal. चलिए, और ये जो oxides जो है they can be removed from the weld by using the certain flux which reacts chemically with the oxides and that are going to form your slag at the welding temperature. ये जो बेसिक डेफिनेशन है आपका फ्लक्स से रिलेटेड, कंप्लीट डेफिनेशन यहाँ पे लिखा हुआ है। चलिए, तो इट विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड द पार्ट, और ये क्वेश्चन तो बिल्कुल आसानी था, ये तो आपको रटा ही हुआ है कि वी आर यूजिंग फ्लक्स फॉर कोटिंग ऑफ इलेक्ट्रोड। चलेगा, तो मुझे लगता है कंप्लीट यहाँ पे फ्लक्स का जो भी आपका यहाँ पे डेफिनेशन लिखा हुआ है सॉल्यूशन आपको समझ आ गया, और एब्सोल्युटली इट इज क्लियर टू यू। तो यदि आपको जो ये डेफिनेशन लिखा होता है यदि आप इसको एक बार रीड करेंगे दैट विल डेफिनेटली क्लियर योर रेलिवेंट डिटेल्स। चलेगा, तो इन विच ऑफ वेल्डिंग वी आर यूजिंग फ्लायर प्लेट, चलेगा, ये भी देखिएगा जो भी हम क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस करने हैं दे ऑल आर प्रीवियस ईयर पीएसयू पीवाईक्यूज। चलेगा, तो फ्लायर प्लेट का कौन से वेल्डिंग में यूज होगा, अल्ट्रासोनिक, एक्सप्लोजिव, इलेक्ट्रॉन बीम, लेजर। चलेगा, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि दिस इज द एक्सप्लोजिव वेल्डिंग, और यहाँ पे कौन सा यूज कर रहे हो, देखो ये फ्लायर प्लेट आपको नजर आ रहा है ना, एब्सोल्युटली क्लियर हो गया आपको ये डायग्राम देख के कि वी आर स्टडिंग दिस योर एक्सप्लोजिव वेल्डिंग। चलिए, तो जो भी यहाँ पे एनर्जी रिलीज हो रहा है देखो द एनर्जी विच इज डिराइव फ्रॉम द एक्सप्लोजन फोर्सेज। चलिए, और वो एनर्जी जो है दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर योर वेल्डिंग प्रोसेस। चलिए, क्योंकि जब आप ये जो नॉर्मल आर्क वेल्डिंग करते हो तो वहां पे आपका हीट एनर्जी डेवलप होता है ना, वो हीट एनर्जी जो है डेवलप होगा तो उससे हमारा मटेरियल जो है वो मेल्ट हो जाएगा, तो यहाँ पे भी हमारा जो एनर्जी है वो आपका एक्सप्लोजिव फोर्सेस की वजह से जनरेट हो रहा है, दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर योर वेल्डिंग। सभी को क्लियर हो गया ना, करेक्ट आंसर इज योर, जो लोग भी बी बता रहे थे सही है।
चलिए। चलिए, इनएडिक्वेट पेनिट्रेशन आपका क्या, किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? सभी लोग लाइव चैट पे बताएंगे कि इन केस इनएडिक्वेट पेनिट्रेशन इन केस ऑफ वेल्डिंग ऑपरेशन दैट इज गोइंग टू लीड टू विच फिनोमिना। तो ये सारे जो भी थ्योरेटिकल क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम से पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। चलिए तो आप लोग बताइएगा क्या आंसर आ रहा है आपका। चलेगा, सो डेफिनेटली देखिए, दिस इनएडिक्वेट पेनिट्रेशन इन केस ऑफ योर वेल्डिंग ऑपरेशन दैट इज गोइंग टू लीड टू योर क्रैक फॉर्मेशन एंड द करेक्ट ऑप्शन जो होगा दैट विल बी ऑप्शन नंबर ए। डी वाले नहीं है तो दैट इज ऑप्शन नंबर ए इज करेक्ट। चलिए ग्रेट, तो जो भी आप रिकॉल नहीं कर पा रहे हो यू विल बी एबल टू रिकॉल हियर। जो भी क्वेश्चन आप गलत करेंगे एटलीस्ट यू विल बी एबल टू आइडेंटिफाई व्हाट मिस्टेक्स यू आर डूइंग। सो इन योर वेल्ड स्पेटर व्हाट आर इंक्लूडेड इन वेल्ड स्पेटर्स, so this weld spatter refers to which part? It is referring to electrode, it is referring to flux, it is referring to filler material, or it is referring to welding defect? तो welding के जब हम defects पढ़ते हैं तो वहां पे आपको ये part समझ आता है, right? तो welding के defects में आप पढ़ते हो ना weld spatter, डिफरेंट टाइप के वेल्डिंग डिफेक्ट। देखो यहाँ पे वेल्ड पोरोसिटी, स्लैग इंक्लूजन, वेल्ड स्पैटर, कोल्ड क्रैकिंग, हॉट क्रैकिंग, अंडर कटिंग, दीज आर वेरियस वेल्डिंग डिफेक्ट्स यू जनरली स्टडी, और उनमें से ही एक यहाँ पे पूछा हुआ था, तो इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। सभी लोगों का ही सही है। चलेगा, 100 क्वेश्चन हमें फिनिश करना है, तो जो स्पीड रहेगा वो लिटिल बिट थोड़ा फास्ट रहेगा। क्यों? क्योंकि अदरवाइज वी विल नॉट बी एबल टू फिनिश 100 एमसीक्यूज विद इन द टाइम फ्रेम। चलिए नेक्स्ट इज, राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 8। चलिए सो नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 8, सभी लोग सॉल्व करेंगे, अमेजिंग। In your submersed arc welding, arc is produced between. So you will be it will divide your the part of submersed arc welding. चलेगा, बहुत लोगों ने आंसर बता दिया है। आर्क इज प्रोड्यूस्ड बिटवीन कार्बन इलेक्ट्रोड एंड वर्कपीस, मेटल इलेक्ट्रोड एंड वर्कपीस, बेयर मेटल इलेक्ट्रोड एंड वर्कपीस, या फिर टंगस्टन इलेक्ट्रोड एंड वर्कपीस। चलेगा, तो यहाँ पे एब्सोल्युटली ऑप्शन जो सी बता रहे हैं एब्सोल्युटली करेक्ट है। चलिए, यहाँ पे इन योर सबमर्ज्ड आर्क वेल्डिंग योर आर्क इज प्रोड्यूस्ड बिटवीन योर इलेक्ट्रोड एंड द वर्कपीस, राइट? करेक्ट आंसर जो होगा दैट विल बी योर बेयर मेटल इलेक्ट्रोड एंड द वर्कपीस। ऑप्शन नंबर सी जो है दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट। चलिए नेक्स्ट इज रिगार्डिंग अवर ऑक्सी एसिटिलीन गैस वेल्डिंग, गैस वेल्डिंग का क्वेश्चन है यहां पे, और फ्लेम टेम्परेचर पूछा हुआ है, क्वेश्चन नंबर 9। राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 9।
तो यहाँ पे देखो ये इतना नहीं है, मतलब ये डिग्री वाला आ गया, ये ऐसा है जैसे 3200 डिग्री सेल्सियस ऐसे है, ये वाला जो है ये 2100 डिग्री सेल्सियस, ये वाला कितना है दैट इज 2400 डिग्री सेल्सियस। चलिए तो ऑब्वियसली सभी को पता है दैट करेक्ट आंसर इज ऑब्वियसली 3200 डिग्री सेल्सियस। तो फ्लेम टेम्परेचर इज ये 32,000 नहीं है, ये मतलब डिग्री वाला जो है वो नीचे आ गया। चलिए गैस वेल्डिंग का कॉन्सेप्ट आप सभी को क्लियर ही है। चलिए तो डिफरेंट टाइप्स का यहाँ पे हम पढ़ेंगे, गैस वेल्डिंग में डिफरेंट टाइप की फ्लेम्स से रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, कार्बोराइजिंग फ्लेम, ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम, न्यूट्रल फ्लेम, तो वो सब देखेंगे हम यहाँ पे। चलिएगा तो करेक्ट आंसर जो होगा दैट इज ऑप्शन नंबर डी। तो नेक्स्ट आपका रेजिस्टेंस वेल्डिंग का क्वेश्चन है, राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 10 दैट इज रिलेटेड टू योर रेजिस्टेंस वेल्डिंग एंड द क्वेश्चन इज हाउ यू आर गोइंग टू रेगुलेट करंट इन रेजिस्टेंस वेल्डिंग। विच ऑप्शन इज करेक्ट दैट यू हैव टू टेल। फैन क्लब मैं भी नहीं जानता, फैन क्लब वाले मतलब फैन फॉलोइंग मतलब हल्का हल्का बढ़ रहा है इसका मतलब। यूट्यूब पे भी मतलब जैसे स्पेशल क्लास में चल रहा था, अभी यूट्यूब पे भी हल्का हल्का फैन फॉलोइंग स्टार्ट हुआ है मुझे लग रहा है। आशीष कौशिक फैन क्लब, ग्रेट। तो सभी का आंसर आ ही गया है वैसे कि रेजिस्टेंस वेल्डिंग में जो करंट होता है कैसे रेगुलेट करते हो, ऑब्वियसली आपका करेक्ट आंसर होगा दैट विल बी ऑप्शन नंबर बी। करंट कैन बी रेगुलेटेड बाय चेंजिंग प्राइमरी टर्न्स ऑन योर जो ट्रांसफार्मर है उसकी नंबर ऑफ टर्न्स चेंज कर दोगे ना, तो क्योंकि ट्रांसफार्मर में आपको कॉन्सेप्ट पता ही है N1/N2 दैट इज इक्वल टू I1/I2, नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाओगे तो करंट बढ़ जाएगा ना। चलेगा तो इसी तरीके से तो करेक्ट आंसर जो होगा इसका दैट वी हैव डिस्कस्ड, सो करेक्ट ऑप्शन विल बी दिस वन। चलेगा सो नेक्स्ट राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 11। 11th क्वेश्चन पे अभी हम पहुंच गए हैं और क्वेश्चन इज रिगार्डिंग योर आर्क वेल्डिंग। और आर्क वेल्डिंग में किस रेंज में टेम्परेचर होता है आपको ये बता देना है। So in which range your temperature is lying in your arc welding? चलेगा तो आर्क वेल्डिंग में सभी को कॉन्सेप्ट क्लियर है कि द टेम्परेचर ऑफ द हीट दैट इज लाइंग इन द रेंज ऑफ योवर दिस 6000 to 7000 डिग्री सेल्सियस। करेक्ट ऑप्शन जो होने वाला है दैट इज योवर ऑप्शन नंबर डी, एब्सोल्युटली करेक्ट। चलेगा और यदि आपका मेटल आर्क वेल्डिंग है तो वहां पे दिस इज द टेम्परेचर रेंज, ऑक्सी एसिटिलीन है वहां पे देखो फ्लेम टेम्परेचर 3200 डिग्री सेल्सियस। चलेगा तो इस तरीके से डिफरेंट टेम्परेचर रेंज आर गिवन किया, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा आर्क वेल्डिंग वाले का दैट इज ऑप्शन नंबर डी। तो इतना जो टेम्परेचर है प्रोड्यूस हो सकता है
बहुत हाई अमाउंट ऑफ हीट प्रोड्यूस हो रहे हैं ना। चलेगा, नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 12। ट्वेल्थ क्वेश्चन इज रिगार्डिंग योर आर्क वेल्डिंग। तो यहां पे आपका करंट के बारे में पूछा है कि विच टाइप ऑफ करंट यू आर यूजिंग हियर। ये जो सारे जो पीएसयूज के क्वेश्चंस हैं और जो उनका जो पीएसयूज के क्वेश्चंस में जो आंसर गिवन था वही आंसर यहाँ पे मैं आपका लिखा हुआ है। जो भी यहाँ पे आंसर की में जो आपको मिल रहे हैं क्वेश्चंस के आंसर वो वही आंसर हैं जो ऑलरेडी मतलब पीएसयूज में क्वेश्चन पूछे गए हैं या फिर ईएससी में क्वेश्चन पूछा गया है, जो ऑफिशियल आंसर की में उन्होंने आंसर बोला है। तो सारा ही यूज करते हैं ना, डीसी करंट भी यूज करते हो, एसी भी यूज करते हो। चलेगा, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आर्क वेल्डिंग में हम डीसी एसी मतलब दोनों करंट यूज करते हैं। सभी लोगों का आंसर आ चुका है, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट इज रिगार्डिंग, अभी हम पहुंच चुके हैं क्वेश्चन नंबर 13 पे। यदि स्पीड आपको यदि ज्यादा फास्ट लगता है तो आप कमेंट कर सकते हो, यदि आपको टाइम ज्यादा चाहिए इसी तरीके से। तो वैसे ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन है और ये जस्ट आपका रिवीजन हो जाएगा। दिस इज फ्रॉम योर गैस वेल्डिंग। तो ऑक्सीजन और एसिटिलीन यूज करते हो ना, तो यहां पे जो सिलेंडर्स है उनका कलर कौन सा होता है भाई? ऐसा ये तो हम गैस तो पता है, लेकिन जो एसिटिलीन सिलेंडर होता है उसका कलर बताओ, ऑक्सीजन सिलेंडर है उसका कलर बताओ। तो ये देखो पीएसयू में क्वेश्चन आया हुआ है, तो ये सब चीजें तो हमें रटना होगा ना। चलेगा, तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, देखो ऑक्सीजन सिलेंडर का जो कलर होता है दैट इज ब्लैक, एसिटिलीन सिलेंडर का जो कलर होता है दैट इज मैरून। चलिए, और जो एसिटिलीन है दैट वी आर गोइंग टू स्टोर इन द फॉर्म ऑफ लिक्विड। तो ये जो तीनों जो भी यहाँ पे डेटा लिखा हुआ है, दिस डेटा इज इम्पोर्टेंट, क्योंकि आपसे अगले एग्जाम में पूछ लेगा कि ऑक्सीजन सिलेंडर का कलर बताओ, तो वहां पे आपको पता होना चाहिए ना कि ये ब्लैक कलर होता है। तो देखो ये आपका कितना एक फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, यदि आपको आता है तो आप कर पाएंगे, अदरवाइज और इसी क्वेश्चन से सेम आपको मार्क्स मिल जाएंगे, सेम मार्क्स यू विल बी गेटिंग फ्रॉम दिस क्वेश्चन, जो आपको एक न्यूमेरिकल सॉल्व करके या जो एक लेंथी न्यूमेरिकल सॉल्व करके आपको आएगा मार्क्स मिलने वाला है, क्योंकि हर क्वेश्चन का सेम ही वेटेज होता है। तो ये यहां से हम मतलब थोड़ा रट के मार्क्स बना सकते हैं। अभी हम क्वेश्चन नंबर 14 पे पहुंच गए और 100 क्वेश्चंस पे जाना है अभी। चलिए, टारगेट इज अप टू 100 क्वेश्चंस टुडे। इट विल कवर योर ऑल वेल्डिंग पीएसयू पीवाईक्यूज ऑफ योर हिस्ट्री, कंप्लीट हिस्ट्री के जितने भी पीएसयू ऑब्जेक्टिव आए हैं वो सारे कर लेंगे। चलेगा, तो थर्मिट जो वेल्डिंग होता है यहाँ पे, वो जो थर्मिट मिक्सचर वहां पे यूज करते हैं, तो दैट इज अ मिक्सचर ऑफ व्हाट? तो आप रेलवे ट्रैक्स में देखते हो इसका एप्लीकेशन होता है। तो जो यहाँ पे मिक्सर यूज करेंगे हम, दैट इज नॉन एज यूर थर्मिट मिक्सर इन थर्माइट वेल्डिंग। सो दैट थर्मिट मिक्सर इज योअर मिक्सर ऑफ एल्यूमिनियम एंड योअर आयरन ऑक्साइड। चलिए, तो सभी को कॉन्सेप्ट क्लियर है, देखो तो सभी का ही आंसर सही है, ए एब्सोल्युटली करेक्ट है। देखो, सो दिस थर्मिट इज अ मिक्सचर ऑफ आयरन ऑक्साइड एंड एल्युमिनियम, इसको थर्मिट बोलते हैं। और यहाँ पे देखो टेम्परेचर क्या होता है, दिस मिक्सर इज इग्नाइटेड एट अराउंड 1500 डिग्री सेल्सियस। और कहाँ पे यूज होता है, देखो इट इज यूज इन ज्वाइनिंग आयरन एंड स्टील पार्ट्स, जैसे रेलवे ट्रैक्स में यूज होते हैं ना, रेलवे ट्रैक्स, लोकोमोटिव फ्रेम्स, ये आपका रेल रॉड्स। चलिए, इस तरीके से आपका एप्लीकेशन होता है इस वेल्डिंग का।
तो ये बहुत इससे रिलेटेड हम आगे भी क्वेश्चन करेंगे तो आपको और भी ज्यादा क्लियर हो जाएगा। चलिए राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 15 नाउ। चलिए तो लेट्स क्रैक क्वेश्चन नंबर 15। तो थर्मिट वेल्डिंग से रिलेटेड ही है तो वहां पे पाउडर कौन सा यूज करेंगे? विच मेटल पाउडर यू आर यूजिंग? जैसे ही कुछ लोगों का आंसर आ जाएगा तो मुझे पता चल जाएगा कि हाँ आपको इनफ टाइम मिल गया है, देन वी कैन मूव अहेड। चलेगा तो सभी लोग ट्राई कीजिएगा आंसर लाइव चैट में। और देखिए अभी जो भी लोग लाइव देख रहे हैं ना उनको ऐसा करना है कि अभी आप 1 2 3 4 5 ऐसे करके 100 तक मार्क कर लीजिएगा। सभी लोग इस तरीके से एक सीट बना लीजिएगा और उस सीट में जैसे ही आपका जो क्वेश्चन आपका सही होता है तो उस पर सही मार्क कर दीजिए, गलत होता है तो गलत, ऐसे सही ऐसे। और आखिरी में जो 100 वाला स्लाइड है आप देखोगे तो वहां से मैं आप वो वाला जो 100 स्लाइड है वो मैं आपको देखो मैंने इसीलिए रखा है आपसे पूछने के लिए कि आपके कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन सही हुए हैं। तो आप देखोगे कि लास्ट वाला जो स्लाइड है दैट इज क्वेश्चन नंबर 100। क्वेश्चन नंबर 100 यही होने वाला है कि हाउ मेनी क्वेश्चंस आर करेक्ट आउट ऑफ 100, राइट? तो आपको बस यही कर लेना है कि एक पेज के ऊपर जैसे आपका जैसे क्वेश्चन नंबर 21 चल रहा है सही हो गया तो सही कर दो, 22 सही तो एक सेपरेट पेज पे, और जो जो गलत हो गया फिर आखिर में आपको बता देना कि जैसे कल भी हमने ऐसे ही किया था कि 100 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हैं, राइट? तो कौन कौन ऐसा कर रहे हैं सभी लोग बता दीजिएगा। तो अभी हम जैसे 15 तक पहुंच गए हैं तो जो लोग अभी स्टार्ट कर रहे हैं 15 पे ज्वाइन किए हैं तो वो लोग 15 से स्टार्ट कर सकते हैं कि 15 से लेके 100 तक आप कितने क्वेश्चन सही कर पाते हो। चलेगा क्वेश्चन नंबर 15 हो गया। ये कौन सा पाउडर यूज कर रहे थे? सभी को पता है एल्युमिनियम पाउडर हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं थर्मिट वेल्डिंग में। चलेगा और थर्मिट वेल्डिंग आपका ये आयरन स्टील पाइप्स आयरन स्टील रॉड्स को ज्वाइन करने के लिए यूज होगा। चलिए राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 16। ग्रेट। चलिए रिवर्स पोलैरिटी में आर्क वेल्डिंग में जब भी हम इतना फास्ट चल रहा था इतना फास्ट में कैसे देख पाओगे आंसर? चलेगा तो इन केस ऑफ योर आर्क वेल्डिंग विद योर रिवर्स पोलैरिटी दैट यू कैन टेल कि विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट रिगार्डिंग रिवर्स पोलैरिटी। तो दो टाइप का पोलैरिटी होता है ना, डायरेक्ट इलेक्ट्रॉड करंट पॉजिटिव DCEP डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड पॉजिटिव, चलेगा तो ये इसको क्या बोलते हैं? रिवर्स पोलैरिटी बोलते हैं। तो जहां पे आपका इलेक्ट्रोड क्या होता है पॉजिटिव एंड वर्क पीस विल बी ओवर नेगेटिव, करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? दैट इज ऑप्शन नंबर ए। और यदि हम स्ट्रेट पोलैरिटी रखेंगे तो स्ट्रेट हम तो चाहेंगे ना कि हमारा जो वर्क पीस है उस पर ज्यादा से ज्यादा हीट आए, जो पॉजिटिव वर्क पीस को पॉजिटिव रखेंगे तो स्ट्रेट पोलैरिटी होगा, यहाँ पे फिर 2/3 हीट आएगा। लेकिन ये रिवर्स में आप इलेक्ट्रोड को पॉजिटिव रखोगे तो इलेक्ट्रोड पे 2/3 हीट डाल रहे तो वो तो हमारा 2/3 इलेक्ट्रोड को देने का मतलब क्या बनता है? हाँ, डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड पॉजिटिव इज योर रिवर्स। ग्रेट। तो सब हम देख चुके हैं। ग्रेट। राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 17। अगला देखो फिर स्टेट पोलैरिटी का ही आ गया, तो जो हम अभी अभी डिस्कस कर रहे थे रिवर्स पोलैरिटी का, ये क्वेश्चन आपका देखो स्टेट पोलैरिटी का आ गया। चलिए तो जैसा दीपक देखिए बता रहे हैं कि डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड नेगेटिव रखना है।
इलेक्ट्रोड यदि नेगेटिव होगा तो वर्कपीस पॉजिटिव होगा, फिर वर्कपीस पे कितना हीट जाएगा, 2/3 जाएगा, इलेक्ट्रोड पे 1/3 जाएगा। चलिए करेक्ट आंसर सभी लोग ए बता रहे हैं, चलिए आंसर चेक कर लेते हैं। बिल्कुल सही है ए, बहुत बढ़िया, सभी का ही सही है आंसर ए, देख लीजिएगा। स्ट्रेट पोलैरिटी में आपका इलेक्ट्रोड जो होता है दैट इज योर नेगेटिव एंड वर्क पीस इज योर पॉजिटिव, क्योंकि हम चाहेंगे ना वर्क पीस पे ज्यादा से ज्यादा हीट हो, क्योंकि हमें मेल्ट कराना है उसको। चलिए तो देखिए एक क्लिक, अभी यहाँ पे क्वेश्चन है, क्वेश्चन के बाद जैसे केबीसी की तरह यहाँ पे आंसर अनलॉक होता है, मैं क्लिक करूंगा अगले स्लाइड पे आंसर आपको नजर आता है, तो बिल्कुल जैसे केबीसी वाला गेम चलता है। पहले आप अपना आंसर बताएंगे, उसके बाद जो ऑफिशियल आंसर है वो अनलॉक हो जाएगा। चलिए बताइएगा सभी लोग, क्वेश्चन नंबर 18 पे पहुंच चुके हैं। तो देखिए रेजिस्टेंस वेल्डिंग में जो आप वोल्टेज यूज करते हो उसका रेंज पूछा आपसे, चलेगा। वोल्टेज बहुत स्मॉल होता है ना, वोल्टेज का जो वैल्यू होता है, करंट हाई होता है ना, हम जनरली जितना भी ये वेल्डिंग वाले प्रोसेस करेंगे तो हमारा देखो हीट प्रोड्यूस करना है I²RT, तो हम चाहेंगे करंट ज्यादा से ज्यादा हो। चलिए और यहाँ पे वोल्टेज जो होता है दैट इज वेरी लेस इन रेजिस्टेंस वेल्डिंग, आप देखोगे कि हाई करंट, करंट तो आपका 10,000 एम्पियर तक मिलेगा आपको, और आपका जो वोल्टेज है दैट इज वेरी लेस। चलिए तो करेक्ट आंसर जो आपका गिवन है दैट इज ऑप्शन नंबर ए, 100 वोल्ट ज्यादा हो जाएगा जो ए वाले बता रहे हैं। चलिएगा तो वोल्टेज का वैल्यू कम होता है इसलिए आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि हाँ बी ऑप्शन सूट करेगा यहाँ पे, हाँ वोल्टेज कम से कम और करंट ज्यादा से ज्यादा, बिल्कुल बढ़िया। चलिए तो अभी हम पहुंच गए हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे, इसी तरीके से हम सारे क्वेश्चंस फिनिश कर डालेंगे, 100 तक जाना है हमें, जैसे कल हमने 100 क्वेश्चंस फिनिश किए थे आज भी, और आज आपका स्पेशल क्लास में भी टेस्ट है। स्पेशल क्लास में जो भी लोग देखेगा आज जो आपका टेस्ट होने वाला है, आज हमने मतलब एक नया स्टार्ट किया है टेस्ट सीरीज टाइप, उसमें आपका जो भी जैसे आप बोल रहे थे ना बार्क के लिए, या फिर जो IGCR का एग्जाम होगा, या फिर जैसे इसरो एग्जाम टाइप, तो अभी वो वाला टेस्ट सीरीज भी आज से स्टार्ट हो गया, तो आज जो आपका टेस्ट होगा इसी का नया टेस्ट सीरीज है ये, मशीन डिजाइन का और आपका यहाँ पे हीट ट्रांसफर का, इन दोनों सब्जेक्ट्स के टेस्ट होने वाले हैं। टाइमिंग रहेगा 4:30 PM पे। और ये कब रहेगा, स्पेशल क्लास में रहेगा। चलेगा विच इज नॉट अ सॉलिड स्टेट वेल्डिंग, ग्रेट। तो यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप्स के वेल्डिंग में आपको ऑलरेडी पता है। चलेगा तो करेक्ट ऑप्शन इज योवर, अभी अभी जो हमने डिस्कस किया है ये वाला, रेजिस्टेंस स्पॉट वेल्डिंग, दिस इज नॉट योवर सॉलिड स्टेट वेल्डिंग। चलिए फ्रिक्शन है, अल्ट्रासोनिक है, ये सारा आपका गिवन। तो देखो सॉलिड स्टेट वेल्डिंग में आप कौन कौन सा लोगे, जहां पे टेम्परेचर इज बिलो द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ द बेस मटेरियल, चलिए तो उसको हम बोलेंगे क्या होगा कि दैट इज योर एग्जांपल ऑफ सॉलिड स्टेट वेल्डिंग। अब एग्जांपल्स देखो क्या क्या है, एग्जांपल जा जैसे ये सब आपको अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग आप पढ़ोगे, फोर्ज वेल्डिंग पढ़ोगे, तो दीज आर योर सॉलिड स्टेट वेल्डिंग। तो फ्रिक्शन हुआ, अल्ट्रासोनिक हुआ, ये सारे क्या है, सॉलिड स्टेट है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन इज, राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 20 एंड इन दिस क्वेश्चन आपको देखिए ये गैस वेल्डिंग का ही क्वेश्चन आपका, ऑक्सीजन और एसिटिलीन इन दोनों का रेशियो प्रोपोर्शन पूछा हुआ है ना,
देखिए आप यहाँ पे इक्वेशन लिखोगे, बैलेंस करोगे, करेक्ट आंसर है दैट इज योर ऑप्शन नंबर बी। चलिए बी एब्सोल्युटली करेक्ट है, बहुत बढ़िया। तो बाकी ऑप्शंस में आप देखोगे कि 2:1, ये तो आप वैसे ही एलिमिनेट कर दोगे, 3:4, ये बाकी तो मतलब इस एलिमिनेट करके ही हो जाएगा, आप रेशियो देखोगे तो ही। और यहाँ पे आपको ये भी पता है कि जैसे आप इस मिक्सर को एसिटिलीन और ऑक्सीजन फ्लेम्स में इस कंटेंट को वेरी कराओगे, ऑक्सीजन और एसिटिलीन को, तो डिफरेंट टाइप की फ्लेम्स प्रोड्यूस होंगे ना। चलेगा, और सब फ्लेम्स से रिलेटेड भी क्वेश्चन बनते हैं, वो सब हम आगे देखेंगे। चलिए तो कंप्लीट एक्सप्लेनेशन भी यहाँ पे गिवन होगा, जैसे जो भी लोग कोई भी क्वेरी रहते हैं तो विद इन द टाइम फ्रेम, जैसे यहाँ पे जो स्टेटमेंट लिखा होता है यू कैन रीड दिस, तो दैट विल हेल्प यू टू लाइक क्लैरिफाई द क्वेश्चन एज वेल। कंप्लीट यहाँ पे देखो सॉल्यूशन लिखा होता है, चलिए, और उससे रेलिवेंट डिटेल्स भी लिखी होती हैं। नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 21 एंड यू हैव टू टेल कि आपका जो आर्क वेल्डिंग में डिफ्लेक्शन ऑफ आर्क का जो प्रॉब्लम होता है उसका जो प्राइमरी रीजन क्या होता है, ये पूछ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 21 दैट इज रिगार्डिंग द प्राइमरी कॉज फॉर डिफ्लेक्शन ऑफ आर्क ड्यूरिंग योर आर्क वेल्डिंग। चलिए तो प्राइमरी कॉज क्या होगा, यहाँ पे बिल्कुल सही है, जो भी लोग मैग्नेटिक फील्ड बता रहे हैं कि द प्राइमरी कॉज इज नथिंग बट योर मैग्नेटिक फील्ड, और इस फिनोमेना को क्या बोलते हैं, दिस फिनोमेना इज नॉन एज योर आर्क ब्लो, सभी को पता है। दिस आर्क ब्लो इज बेसिकली व्हाट इट इज, डिफ्लेक्शन ऑफ आर्क, कहां से, एक्सिस ऑफ इलेक्ट्रोड से, तो आर्क डिफ्लेक्ट हो गया, इस फिनोमेना को आर्क ब्लो बोलते हैं, राइट। और आर्क ब्लो का जो ये फिनोमेना होता है दिस इज मेनली इनकाउंटर्ड इन योर डीसी वेल्डिंग, सभी को कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। ये जो आपका फैक्ट थे, जो ये फिनोमिना है, इससे रिलेटेड आपके कम से कम यहां से दो क्वेश्चंस बन सकते हैं जो पीएसयू में एक्सपेक्टेड हो सकते हैं यहां से, तो दोनों आपको क्लियर हो गए। आर्क ब्लो क्या होता है, यहाँ पे कॉज क्या है आर्क ब्लो का, सब क्लियर हो गया। अगला देख लेते हैं, चलेगा। नेक्स्ट इज राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 22 एंड क्वेश्चन इज रिगार्डिंग योर टिग वेल्डिंग। सो विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट रिगार्डिंग योर टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग। चलेगा, तो सभी लोगों का आंसर आ गया, बहुत बढ़िया, लेकिन अलग अलग आंसर बता रहे हैं लोग इसमें। तो करेक्ट आंसर इज योर ऑप्शन नंबर सी, तो सभी को पता है कि दिस इज योर टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग, इसको गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग भी बोला जाता है, GTAW। चलिए तो ये तो सभी को पता है कि यहाँ पे जो इलेक्ट्रोड यूज होता है वो नॉन कंज्यूमेबल यूज होता है। चलिए तो ये जो आपका स्टेटमेंट था कि बोल रहा है कि कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड, ये तो गलत हो गया। चलिए अगला, यूजेस नो इनर्ट गैस, नाम ही आपसे, नाम से ही जस्टिफाई हो रहा है कि इनर्ट गैस है, तो ए ऑप्शन वाले तो क्या सोच के आंसर कर रहे हैं, ठीक है। अगला यहाँ पे देखो इसी तरीके से, तो दिस इज वी रेजिस्टेंस वेल्डिंग प्रोसेस, नहीं नहीं रेजिस्टेंस वेल्डिंग नहीं है ये वाला आपका, इट इज यूजिंग अ इलेक्ट्रोड ऑफ हाई करंट कैरिंग कैपेसिटी, दिस ऑप्शन इज एब्सोल्युटली करेक्ट। तो यहाँ पे देखो इट इज यूटिलाइजिंग पावर सप्लाई और इलेक्ट्रोड जो यूज कर रहे हैं दैट इज हैविंग मोर करंट कैरिंग कैपेसिटी। तो बाकी ऑप्शंस को यदि आप एलिमिनेट करोगे
बाकी ऑप्शंस को भी यदि आप एलिमिनेट करोगे तो भी आपका आंसर आ जाएगा। सो नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 23, दैट इज रिगार्डिंग योर रेजिस्टेंस वेल्डिंग। सो व्हाट हैपेंस इन द रेजिस्टेंस वेल्डिंग ये बता देना आप सभी को। तो अभी अभी हमने डिस्कस किया रेजिस्टेंस वेल्डिंग का कि वोल्टेज और करंट का आपको इक्वेशन जब भी देखना होगा तो करंट का वैल्यू क्या होना चाहिए, हाई होना चाहिए, क्योंकि आपको हीट प्रोड्यूस करना है ना, आई स्क्वायर आर टी, तो आई शुड बी वेरी वेरी हाई, वोल्टेज शुड बी वेरी वेरी लो, चलेगा तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल सही है सभी का। सो इन योर रेजिस्टेंस वेल्डिंग लो वोल्टेज इज रिक्वायर्ड एंड हाई करंट, राइट। नेक्स्ट इज राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 24। एंड यहां पे आपको जो क्वेश्चन का बताना है कि विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ट्रू फॉर ब्रेजिंग, इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है ब्रेजिंग वेल्डिंग प्रोसेस के रिगार्डिंग। चलिए लास्ट क्वेश्चन में डी बिल्कुल सही है, पुष्कर, सुरियोम, इनगोल, ऋषभ, मनोज, अनुराग, सभी का सही है लास्ट क्वेश्चन। चलिए अभी 24 पे पहुंच चुके हैं हम लोग। चलिए तो ब्रेजिंग के रिगार्डिंग जो स्टेटमेंट सही नहीं है ये बताना है सभी को, ट्राई कीजिएगा। चलिए बिल्कुल सही है ऑप्शन ए, एब्सोल्युटली करेक्ट, बिकॉज इट इज कॉजिंग योर मेटलर्जिकल डैमेज बाय फेज ट्रांसफॉर्मेशन, ऐसा कोई नहीं होता है ब्रेजिंग में, दिस इज योर रॉन्ग स्टेटमेंट। सो करेक्ट ऑप्शन जो होगा इसमें, क्योंकि रॉन्ग पूछा था ना, करेक्ट नहीं पूछा था, ये आपको पता होना चाहिए कौन सा स्टेटमेंट सही पूछा है कौन सा गलत पूछा है। तो फिलर मटेरियल देखो यूज करते हो, कैपिलरी एक्शन होता है, लो मेल्टिंग पॉइंट होता है, तो ये सब तो आप मतलब आइडेंटिफाई कर दो, पता है ना आपको ये सही है तीनों स्टेटमेंट, बचा हुआ यदि आपको वो नहीं भी पता तो वो एलिमिनेट हो जाएगा इसे। नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 25 एंड दिस क्वेश्चन नंबर 25 इज रिगार्डिंग योर पोरोसिटी, सो यू कैन टेल द करेक्ट स्टेटमेंट रिगार्डिंग पोरोसिटी इन वेल्डिंग। क्वेश्चन जो आपको अच्छे से परफेक्टली विजिबल है ना, इज देयर एनी इश्यू इन द विजिबिलिटी ऑफ द क्वेश्चन, आई होप क्वेश्चन इज परफेक्टली विजिबल टू यू। चलेगा अभी देखते हैं कितने लोगों ने वीडियो लाइक शेयर किया है, सभी लोग जो भी लाइव देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलेगा अभी 23 लोग लाइव हैं, तो जल्दी से जो भी लाइक है वो 23 से ज्यादा पहुंचा दीजिए सभी लोग जल्दी से। चलिए आंसर आ गया कि व्हाट इज द करेक्ट स्टेटमेंट रिगार्डिंग पोरोसिटी, ए स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। चलिए कॉज क्या है यहाँ पे देखो लिखा हुआ है, व्हाट इज द कॉज ऑफ पोरोसिटी, इट इज कॉज्ड बाय योर अब्सॉर्प्शन ऑफ दीज ऑक्सीजन हाइड्रोजन, जो भी गैसेस अब्सॉर्ब हो जाएंगी कहाँ पे, वेल्ड पूल के अंदर। चलिए तो दैन विच इज रिलीज्ड ऑन योर सॉलिडिफिकेशन एंड दैट इज गोइंग टू रिजल्ट टू ट्रैप इन द वेल्ड मेटल। तो इस तरीके से ये जो पोरोसिटी का जो मेन कॉज है दैट इज ऑप्शन नंबर ए, ये गैसेज जो है आपका ट्रैप हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
हाँ चलिए, ये वाला क्वेश्चन बता दीजिएगा। राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 26। चलिए हल्का सा स्पीड बढ़ाते हैं, क्योंकि क्वेश्चन 100 क्वेश्चन हमें करने हैं। अभी हम 26 पे पहुंचे हैं। द फ्लेम विच कंटेन्स योर एक्सेस ऑक्सीजन, तो सभी को पता है कि इसको ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम बोलेंगे। ये तो सभी को ही कॉन्सेप्ट क्लियर है। गैस वेल्डिंग के केसेस में ऑक्सीजन ज्यादा होगा तो ऑक्सीडाइजिंग होगा, इसी तरीके से कार्बोराइजिंग में ऑक्सीजन कंटेंट कम होगा, न्यूट्रल में बराबर होगा, ये तो सभी को पता है। अगला देखते हैं, दिस इज द नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 27। राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 27 एंड यू हैव टू टेल द रेशियो ऑफ योर एल्यूमिनियम टू द आयरन ऑक्साइड। सो व्हाट इज द रेशियो हियर इन योर थर्मिट वेल्डिंग। तो जब आप इस इक्वेशन को बैलेंस करोगे यू विल बी गेटिंग योर आंसर। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मतलब ये इसका इक्वेशन भी यहाँ पे देखो साफ साफ लिखा हुआ है कि जो रेशियो होगा आपका एल्यूमिनियम इज टू आयरन ऑक्साइड दैट इज 1:3, इसको हम थर्मिट वेल्डिंग बोलते हैं। चलेगा इतना कॉन्सेप्ट। और यहाँ पे देखो ये इक्वेशन भी लिखा हुआ है और एप्लीकेशन भी लिखा हुआ है कि ब्रास ब्रॉन्ज यहाँ पे स्टील का वेल्डिंग के लिए हम यूज करेंगे, इसको रेलवे ट्रैक्स में यूज करते हैं। और रेशियो ध्यान रखिएगा, एल्यूमिनियम पाउडर और मेटल ऑक्साइड का जो रेशियो होता है वो 1:3 होता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और जो भी यहाँ पे दिखा हुआ है इस स्लाइड में, ये 2 से 3 क्वेश्चन जाइए वाले हमारे करेक्ट आंसर देखो, आपको कंफ्यूज करने के लिए 3:1 भी दिया है, तो ये बात ध्यान रखना। क्योंकि एल्यूमिनियम पाउडर है ना वो तो कम यूज करेंगे, मेटल ऑक्साइड ज्यादा बनेगा, इसलिए 1:3 रेशियो था। चलिए अगला हम क्वेश्चन नंबर 28 पे पहुंच चुके हैं। टोटल वी विल बी फिनिशिंग द 100 क्वेश्चंस। और अभी स्पेशल क्लास में भी आपका टेस्ट होने वाला है। इन योर स्पेशल क्लास योर टेस्ट विल बी लाइव एट 4 PM। यू विल बी हैविंग अ लाइव टेस्ट एट 4 PM इन योर 4:30 PM पे है, सॉरी। चलिए तो ऑक्सी एसिटिलीन जो वेल्डिंग होता है यहाँ पे, ऑक्सीजन इज टू एसिटिलीन का रेशियो, यदि रिड्यूसिंग फ्लेम है तो लेस देन 1 होगा ना। तो करेक्ट ऑप्शन देखो, इतना भी 1 ए ऑप्शन तो इसलिए नहीं होगा क्योंकि इतना कम तो नहीं होता है ना, दैट इज 0.9:1 के आसपास होगा। तो सभी को पता है ये तो रिड्यूसिंग फ्लेम, ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम, न्यूट्रल फ्लेम। चलिए नेक्स्ट इज वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 29। चलेगा राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 29, दैट इज रिगार्डिंग योर पोलैरिटी चेंज एंड दिस पोलैरिटी चेंज इज रिक्वायर्ड इन विच वेल्डिंग, दैट यू हैव टू टेल मी। चलिए तो यहां पे आंसर आ गया है बहुत लोगों का, अमेजिंग। सो इन ऑप्शन नंबर बी इज करेक्ट। चलिए तो यहां पे आप देखो, इन केस ऑफ योर डीसी पोलैरिटी करंट आपका केवल एक डायरेक्शन में फ्लो करेगा, और एसी में जो आपका पोलैरिटी रिवर्स होता रहेगा ना कि बाई डायरेक्शन होगा। चलिए तो किसमें आप चेंज करवाने का रिक्वायरमेंट होगा, तो रिक्वायरमेंट कहां पे होगा, डीसी में होगा, क्योंकि एसी में तो ऑलरेडी हो रहा है ना ऑटोमेटिक। जो भी लोग ए बता रहे हैं ना, एसी में तो आपको रिक्वायरमेंट कहाँ है, एसी में तो ऑलरेडी हो रहा है ना पोलैरिटी चेंज, डीसी में नहीं होता है, इसलिए हमें वहां पे रिक्वायरमेंट होता है चेंज कराने का। चलिए तो क्वेश्चन थोड़ा क्वेश्चन सिंपल ही था, लेकिन अक्षित कह रहे हैं कि वेल्डिंग कंप्लीट। यहाँ पे देखो, जो भी आपके कंप्लीट लास्ट 20-25 ईयर्स में जितने भी वेल्डिंग के पीवाईक्यूज हैं, वो सारे 100 पीवाईक्यू हम यहाँ पे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं।
it would be like a revision with the help of these PYQs, right? This session is like 100 MCQs. You will be able to revise your theory with the help of these MCQs. So in which welding you are using consumable electrode, that you have to tell me. There are types of welding are here. So right now we are on question number 30. The consumable electrode that we are using in which welding, absolutely correct option aa chuka hai, that is your metal gas metal arc welding. Great. The correct answer is your option number A. Chaliye, to arc welding mein, gas welding mein yahan pe अगला लिख लेते हैं. नॉन कंज्यूमेबल में भी लिखा हुआ था, आप देखेंगे नॉन कंज्यूमेबल का यहाँ पे टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग, यहाँ पे इसमें नॉन कंज्यूमेबल है. देखो चलिए नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 31. Right now we are on question number 31 and you have to tell that the problem of your arc blow that is going to occur in which welding. जो भी लोग देखिए casting के भी हमने yesterday we have finished like 100 MCQs of casting and we have revised completely. तो जो भी लोग वीडियो लाइव देख रहे हैं ना, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा. और आप डेली ज्वाइन कर सकते हो, ये जो आपका सेशन है दिस इज डेली लाइव एट योर 1:30 PM. हाँ तो ये तो आर्क ब्लो का अभी अभी हमने थ्योरी रिवाइज किया है ना, कि दिस इज अ प्रॉब्लम दैट इज वेरी कॉमन इन योर डीसी वेल्डिंग, क्योंकि यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो आर्क है वो डेविएट हो जाएगा आपका. तो ये तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि दिस योर मैग्नेटिक आर्क ब्लो इज वेरी कॉमन इन डीसी वेल्डिंग. चलेगा आर्क ब्लो, इसको बेसिकली आर्क आपका डिफ्लेक्ट हो जाता है ना, दिस इज नथिंग बट योर डिफ्लेक्शन ऑफ आर्क. चलिए दिस आर्क ब्लो इज टेंड्स टू अकर इफ द मटेरियल इज बीइंग वेल्डेड दैट इज हैविंग रेसिडुअल मैग्नेटिज्म एट अ सर्टेन लेवल, क्योंकि उसकी वजह से आपका आर्क जो है वो डिफ्लेक्ट हो जाएगा. एंड इट इज मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम ऑफ डीसी वेल्डिंग, सो दैट्स वाई ऑप्शन सी जो था वो करेक्ट है. चलिए अगला देख लेते हैं. नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 32. तो ये तो इस टाइप का क्वेश्चन हम कर चुके हैं, लाइक गैस वेल्डिंग्स में आपका द फ्लेम जो प्रोड्यूस होता है जहां पे सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन इज लेस, तो ऑक्सीजन का जो कंटेंट होगा इफ इट इज लेस देन योर एसिटिलीन, मतलब दैट इज लेस देन योर थ्योरेटिकली रिक्वायर्ड, थ्योरेटिकली रिक्वायरमेंट से ऑक्सीजन यदि कम है मेरे पास, तो आपका ऑब्वियसली ये जो फ्लेम होगा जो प्रोड्यूस होगा दैट विल बी अवर कार्बोराइजिंग फ्लेम. हाँ जितना हमें थ्योरेटिकल रिक्वायरमेंट है उससे ऑक्सीजन हमारे पास एक्सेस में है तो ऑक्सीडाइजिंग होता. करेक्ट ऑप्शन यहां पे ए होगा. चलिए फिलर मटेरियल के रिगार्डिंग करेक्ट स्टेटमेंट बता देना. So which welding do not requires any filler metal? So right now we are on question number 33. चलेगा तो सभी लोग इसका आंसर करके बताइएगा. तो चार ऑप्शन आपके सामने हैं.
चलेगा। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे होने वाले दैट इज ऑप्शन नंबर ई, बिल्कुल सही है, दैट इज योर रेजिस्टेंस स्टीम वेल्डिंग, रेजिस्टेंस स्टीम वेल्डिंग। चलिए तो नो फिलर मटेरियल यू आर यूजिंग हियर, और यहाँ पे लिखा भी हुआ है, देखो जो भी आप आर्क वेल्डिंग पढ़ोगे, सबमर्ज्ड आर्क वेल्डिंग पढ़ोगे, ऑक्सीएसिटिलीन वेल्डिंग पढ़ोगे, तो यहाँ सब में फिलर मटेरियल का रिक्वायरमेंट होगा एक्सेप्ट योर रेजिस्टेंस सीम वेल्डिंग, राइट। और सीम वेल्डिंग का देखो यहाँ पे इन्होंने डेफिनेशन भी लिखा हुआ है कि व्हाट इज योर बेसिक डेफिनेशन ऑफ, यहाँ पे दो रोलर्स होते हैं और वहां पे आपका सीरीज ऑफ रोलर्स आर देयर एंड बाय विद द हेल्प ऑफ दैम यू आर गोइंग टू परफॉर्म योर वेल्डिंग ऑपरेशन। और इसका एप्लीकेशन देखो, इसका एप्लीकेशन नंबर ऑफ स्पॉट वेल्ड्स आर स्पेस्ड अपार्ट योर रोल स्पॉट वेल्डिंग, कंप्लीट यहाँ पे इसके बारे में भी डिटेल में लिखा हुआ है। नेक्स्ट इज वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 34। चलेगा तो 34th क्वेश्चन पे हम लोग अभी पहुंच चुके हैं, दैट इज ऑल्सो वेरी, ये तो आसानी क्वेश्चन है, आप देख रहे हो कि वेल्डिंग का आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, वेल्डिंग का प्रैक्टिस कर रहे हैं तो डेफिनेटली इस क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है, इट्स डू नॉट अ पार्ट ऑफ योर मेटल वर्किंग प्रोसेस, ये तो ज्वाइनिंग होता है ना, दिस इज अ ज्वाइनिंग प्रोसेस। करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तो ये तो सभी को ही पता है, ये जो सियरिंग ऑपरेशन हम पढ़ेंगे, एक्सट्रूजन पढ़ेंगे, तो ये सारे दीज आर योर मेटल वर्किंग प्रोसेस, लेकिन वेल्डिंग इज योर ज्वाइनिंग प्रोसेस। चलिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 35 पे हम लोग पहुंच चुके हैं, राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 35। व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ योर गैस मेटल आर्क वेल्डिंग, ये आपको बताना है। हाँ, पीडीएफ के लिए देखिए जो टेलीग्राम ग्रुप है आशीष कौशिक अकेडमी, आप टेलीग्राम पे सर्च करेंगे, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पे आपको पीडीएफ अपलोड हो जाता है इसका, कल वाले सेशन का भी अपलोड हो गया है और आज वाले सेशन का भी अपलोड हो जाएगा जस्ट आफ्टर द सेशन, राइट। सो ज्वाइन दिस टेलीग्राम ग्रुप, यू विल बी गेटिंग द पीडीएफ। चलेगा तो करेक्ट आंसर होने वाला है दैट इज ऑप्शन नंबर सी, जो सारा कैरेक्टरिस्टिक्स है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि गैस आर्क वेल्डिंग का क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, तो दैट इज मेंशन्ड हियर। चलिए कि किसी भी पोजीशंस में आप कर रहे हो वेल्डिंग, नो स्लैग रिमूवल होता है, वेल्ड क्वालिटी अच्छा बेटर होता है कंपैरेटिवली। चलिए और जो प्रोसेस है लेकिन थोड़ा कॉस्टली होगा गैस वेल्डिंग वाला, चलिए एंड यूर लेस पोर्टेबल देन यूर मैनुअल, जो आर्क वेल्डिंग करोगे उस वो तो उसका कंपेरेटिवली पोर्टेबिलिटी ज्यादा होता है ना, तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर था दैट इज ऑप्शन नंबर सी। तो वो बोला हुआ ना कि लो क्वालिटी वेल्ड आर प्रोड्यूस, नहीं, इसमें जो आपका कंपेरिजन, ये आपका गैस वेल्डिंग है ना, यहाँ पे जो क्वालिटी होगा वेल्ड का दैट इज कंपेरेटिवली बेटर, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। तो जैसे ही आप इसको रिमूव करोगे आपका आंसर आ जाएगा, और ये वाला भी सही है कि दिस इज योर एक्सट्रीमली वर्साटाइल, राइट, कि विद अ वाइड रेंज ऑफ थिकनेस यू कैन परफॉर्म दिस गैस वेल्डिंग, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सो व्हाट आर द डिफेक्ट्स ऑफ द वेल्डिंग, राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 36, सो लेट्स क्रैक दिस क्वेश्चन नंबर 36 एंड दीज आर द ऑप्शंस। So we
विच ऑफ द फॉलोइंग डिफेक्ट्स आर फाउंड ड्यूरिंग वेल्डिंग ऑपरेशन, ये आपको बताना है। चलेगा तो ये देखो आप एलिमिनेट कर सकते हो ना, ये जो कोल्ड सेट यदि हम कल डिस्कस कर रहे थे तो ये तो हमारा कास्टिंग का डिफेक्ट है, तो आपको यहां पे हम पढ़ रहे हैं वेल्डिंग का डिफेक्ट, तो आप इसी को एलिमिनेट करोगे तो आपका ऑप्शन बन जाएगा कि फोर नहीं आना चाहिए, हटा दो फोर को। लेकिन क्रैक है, पोरोसिटी है, सॉलिड इंक्लूजन है, दीज आर योर डिफेक्ट्स, ऑप्शन ई जो है दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट। और यहाँ पे देखो वेल्डिंग के डिफरेंट टाइप के डिफेक्ट्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, ये क्रैक फॉर्मेशन, स्पैटर, पोरोसिटी, राइट, डिस्टॉर्शन और दीज ब्लॉ होल्स, इंक्लूजन्स, ये सारे आपके क्या हैं, वेल्डिंग के डिफेक्ट्स हैं। नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 37। चलेगा 37 क्वेश्चन का आंसर बताइएगा सभी लोग, अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग में का क्वेश्चन है। देखिए ये कुछ क्वेश्चन जैसे होंगे जिनमें आपको फैक्ट की तरह चीजें याद रखना होगा, क्योंकि हर क्वेश्चन जो है आपका ऐसा नहीं है कि न्यूमेरिकल ही आएगा एग्जाम में, ये सब जो कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो हमें मतलब याद करके ही जाना पड़ेगा, क्योंकि पहले आया हुआ है इसलिए और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए तो यहाँ पे आपको पता है, देखो मैक्सिमम थिकनेस ऑफ द वेल्ड इज अराउंड योर 2.5 mm, चलिए दैट इज फॉर एल्यूमिनियम एंड 1 mm फॉर योर हार्डर मटेरियल्स। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा That is option number A. तो यहां पे वेल्ड का जो थिकनेस है वो आपसे यहां पे बताया हुआ है। चलिए ऑप्शन ए वाले बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 38। चलिए यहाँ पे आपको फिलेट वेल्ड के रिगार्डिंग, दिस इज अ बेसिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ फिलेट वेल्ड, तो यहाँ पे आपको बता देना ये 12 क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, 6 क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, व्हाट आर दीज नंबर्स आर रिप्रेजेंटिंग। चलेगा ऑप्शन, कुछ लोग यही बता रहे हैं, बहुत लोग 6 mm जो है यहाँ पे जो है दैट इज योर लेग लेंथ ऑन एरो साइड, और 12 mm जो है दैट इज योर लेग लेंथ एरो ऑन साइड। चलिए तो यहाँ पे हल्का सा स्लाइट वेरिएशन है। चलिए करेक्ट ऑप्शन देखोगे आप, दैट इज ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 39। लाइक दिस वी विल बी फिनिशिंग योर 100 क्वेश्चंस एंड द पीडीएफ जो है आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस के बाद, दिस कंप्लीट पीडीएफ जो है दैट विल बी अवेलेबल इन द टेलीग्राम ग्रुप दैट इज आशीष कौशिक अन अकेडमी। हाँ जो भी देखिए आपका क्वेरी है आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पे
आपका सारा जो क्वेरी है वो रिजॉल्व हो जाएगा, जो भी आपका मतलब डाउट है वो आप पूछ सकते हो। चलिए तो यहाँ पे आप देखेंगे कि वेल्डिंग पावर पूछा है कि हाउ मच इज द वेल्डिंग पावर दैट इज रिक्वायर्ड, तो वेल्डिंग करंट आपको गिवन है, वेल्डिंग वोल्टेज आपको गिवन है, पावर पूछा हुआ है, तो ये तो आसान है ना। वोल्टेज इंटू करंट कर दो, 25 इंटू 250 चले, तो करेक्ट आंसर आ गया ना ऑप्शन नंबर डी, इसमें तो बस मल्टीप्लाई करना था, बाकी तो चलेगा। तो बाकी आपको कुछ पढ़ना नहीं, ये सब जो बाकी इसमें क्वेश्चन जाते हैं ना वेल्डिंग में जो न्यूमेरिकल जाएंगे वो बेसिक आपको बस पावर कैलकुलेशन का पूछेगा, तो ये फॉर्मूला ध्यान रखिएगा। बाकी आपके क्वेश्चन जो है वो बेसिक जो फिजिक्स मैथमेटिक्स के जो कॉन्सेप्ट है उन्हीं से बन जाएंगे, और थ्योरी वाले तो हमें मतलब थोड़ा चीजें याद करना होगा। चलिए तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 40, न्यूमेरिकल्स में आपको इतना दिक्कत नहीं आएगा क्योंकि वो बेसिक मतलब हमारा जो फिजिक्स मैथ है उससे सॉल्व हो जाएंगे। नेक्स्ट इज वी आर हैविंग क्वेश्चन नंबर 41। चलिए तो गैस वेल्डिंग में देखो ऑक्सीजन और एसिटिलीन सिलेंडर्स जो होते हैं, तो प्रेशर ऑफ द गैसेस मोर इन विच सिलेंडर, चलिए बताइएगा सभी लोग कमेंट करके। तो गैस वेल्डिंग में यहाँ पे कौन से सिलेंडर का जो प्रेशर है वो ज्यादा होगा, जैसे ही आपका आंसर आ जाएगा उसके बाद हम सीधा सॉल्यूशन पे पहुंच जाएंगे, मतलब एक क्लिक के साथ। देखो मुझे तो ये क्लिक करना है, अगली स्लाइड आ जाएगा जिसमें आप इसका जो भी आपका आंसर है वो आपको पता चल जाएगा। चलिए देख लेते हैं, तो दिखा भी हुआ देखो, एसिटिलीन वाले में जो होता है दैट इज 7 से लेके 103 किलो पास्कल तक ये जो प्रेशर होता है, और दूसरा यहाँ पे ऑक्सीजन जो सिलेंडर है उसका देखो 70 से लेके 280 तक, तो किसका ज्यादा है, ऑप्शन ए का ऑक्सीजन सिलेंडर का प्रेशर ज्यादा है ना। चलिए तो देयर आर द टू गेजेस, वो तो प्रेशर गेजेस, तो आप दोनों सिलेंडर का प्रेशर मेजर करने के लिए लगाओगे। चलिए तो ऑक्सीजन सिलेंडर में देखो 70 से लेके 280 तक, और इसके कंपैरेटिवली एसिटिलीन में देखो कम है, ऑप्शन ए इज करेक्ट। Right now we are on question number 41, so let's solve this problem. So these plain weld and butt weld that are basically using, that are used up to which thickness? चलिए ये देखिए, ये भी आपका बेसिक फैक्ट बेसिक क्वेश्चन है, आपको यदि नहीं पता है तो यहाँ पे देख लीजिएगा कि दीज आर योर बट वेल्ड्स आर मे बी यूज्ड अप टू अ थिकनेस ऑफ 25 mm, जब भी प्लेट थिकनेस आपका 25 mm से ज्यादा होगा तो वी विल नॉट प्रेफर दैम, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा अप्रोक्सीमेटली अप टू 25 mm वी आर गोइंग टू यूज बट वेल्ड्स। चलिएगा नेक्स्ट इज योअर क्वेश्चन नंबर 42। दो आपका देखिए 3 mm का माइल्ड स्टील के सीट्स हैं, 3 mm थिकनेस के, और आपके पास जो इलेक्ट्रोड्स हैं वो 16 नंबर का है, 12 नंबर का, 10 नंबर का है, तो विच इलेक्ट्रोड यू आर गोइंग टू यूज। तो ये भी आपका देखिए प्रीवियस ईयर पीएसयूज में ही क्वेश्चन आए हुए हैं ऑलरेडी, तो इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, प्रैक्टिकल टाइप क्वेश्चन है ये, बता दे रहा हूं। करेक्ट आंसर होगा दैट इज योर इलेक्ट्रोड ऑफ 10 नंबर। चलिए सो 10 नंबर वाले के लिए जो आपका ऑप्शन हो जाएगा दैट इज ऑप्शन नंबर सी।
यहाँ पे 10 है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 43। चलिए डिफेक्ट है आपका वेल्ड स्पैटर, तो डिफेक्ट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं अभी अभी। इसका रीजन पूछा हुआ है, दैट इज अ रिजल्ट ऑफ व्हाट। व्हाई दिस डिफेक्ट इज अकरिंग इन वेल्डिंग। तो ये चार ऑप्शन है, इसमें से आपको बताना है देखो कौन, विच इज योर द रीजन फॉर वेल्ड स्पैटर्स, आपका ऑप्शन लिखा हुआ है यहाँ पे। चलिए तो करेक्ट ऑप्शन इज योर ऑप्शन नंबर ए। हाई वेल्डिंग करंट की वजह से देयर विल बी अ प्रॉब्लम ऑफ योर वेल्ड स्पैटर। चलिए नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 44। तो यहां पे देखो जो ओपन सर्किट आर्क वेल्डिंग है यहां पे, सो इन केस ऑफ योर ओपन सर्किट आर्क वेल्डिंग किस रेंज में आपका वोल्टेज रेंज बता दीजिएगा, करंट रेंज वोल्टेज रेंज जैसे पूछा होता है ना। तो आर्क वेल्डिंग में जो आपका यहां पे वोल्टेज का जो रेंज होगा ओपन सर्किट वोल्टेज का, वो 50 वॉल्ट से लेके 90 वॉल्ट तक होगा, राइट। सो करेक्ट आंसर हो जाएगा दैट इज ऑप्शन नंबर बी, इस रेंज में होगा ना। तो ये देखिए ये वाले जो क्वेश्चन है, अब ये तो आपको पता होना चाहिए, अब एलिमिनेट आप करोगे ना तो ये मार्क्स देखो आपको सेम मार्क्स मिलेंगे, फैक्ट पता है आपको कि किस रेंज में आर्क वेल्डिंग में आपका वोल्टेज होता है, तो आप सेम मार्क्स आपको मिलेंगे चाहे आप एक कॉम्प्लेक्स न्यूमेरिकल सॉल्व करके लेके आओ, तो इसलिए और आया हुआ है पहले एग्जाम में तो इसलिए हमें पता होना चाहिए। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 45। तो कहाँ पे नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड यूज होता है, अभी अभी डिस्कस किया है, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिएगा। चलिए अभी अभी हम डिस्कस करके आए, देखो आर्क वेल्डिंग यहाँ पे भी कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होता है, सबमर्ज्ड आर्क वेल्डिंग यहाँ पे भी कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड यूज होगा। हाँ ये देखो नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड टिग वेल्डिंग GTAW या फिर टिग वेल्डिंग, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो ये तो आपको मतलब रट गया है, अभी हमने इतने क्वेश्चंस कर लिए हैं तो उनमें से ही चीजें देखेगा, अब देखोगे रिलेट होने लग जाएंगी फिर। चलिए तो अभी हम आ गए क्वेश्चन नंबर 46 के ऊपर। चलिए दिस इज ऑल्सो योर PSU क्वेश्चन, तो जो भी देखो ये क्वेश्चंस नजर आ रहे हैं ना, ये सारे आपके प्रीवियस ईयर PSU PYQ है, सो इन दैट वे दे आर वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए तो बोल रहे कि द हीट इनपुट पर यूनिट लेंथ दैट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू, तो क्यों क्या होगा था I2RT। देखो एलिमिनेट करोगे तो भी बात बन जाएगा, देखो करंट करंट के तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, वोल्टेज भी वोल्टेज वाला बनाओगे V2 / R, देखो वोल्टेज के भी तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा ना। वेल्डिंग स्पीड, हाँ वेल्डिंग स्पीड के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ये तो आप बेसिक फील करके भी लिख सकते हो कि भी जब आप वेल्डिंग की स्पीड बढ़ा दोगे तो जो हीट आपका इनपुट होगा वर्कपीस में वो रिड्यूस हो जाएगा ना, तो डेफिनेटली ऑप्शन सी इज करेक्ट।
क्योंकि स्पीड बढ़ाया तो हीट इनपुट कम हो गया। चलिए तो सभी लोगों को ये तो फील हो गया होगा कि ऑप्शन सी जो है हमारा वो सही होगा। चलिए नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 47। चलेगा तो फ्यूजन वेल्डिंग का प्रोसेस कौन सा ये पूछा है आपसे। विच ऑफ द फॉलोइंग इज योर फ्यूजन वेल्डिंग। तो देखिए जो क्लासिफिकेशन है आपका लिक्विड स्टेट सॉलिड स्टेट वो सब मतलब आपको पता होना चाहिए। चलिए बहुत बढ़िया आंसर आ चुका है, बाकी लोग भी ट्राई कीजिएगा। So the correct answer will be your gas welding. Gas welding that is your nothing but a liquid state welding, na? Chali. So that is nothing but your fusion welding. चलिए नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 48। नेट हीट इनपुट आपसे पूछा होगा कितना होगा। चलिए इस टाइप का क्वेश्चन तो देखो आप बता सकते हो कि जूल पर एमएम में निकालना है तो आप क्या करोगे। देखो हीट इनपुट पर यूनिट लेंथ आपसे पूछा हुआ है तो आप यूनिट बैलेंस करके चलिएगा कि कैसे इसको निकाल सकते हो जूल पर एमएम। वोल्टेज आपको गिवन है, करंट आपको गिवन है तो आप लिखोगे वोल्टेज इंटू करंट डिवाइड बाई आप कर दोगे वेल्डिंग स्पीड। वेल्डिंग स्पीड आपका 8 mm है लेकिन यहां पे देखो हीट ट्रांसफर एफिशियंसी भी गिवन है हीट ट्रांसफर एफिशिएंसी गिवन है तो आप उसको एफिशिएंसी से डिवाइड करोगे। क्यों? क्योंकि आपको तो हीट इनपुट उससे ज्यादा सप्लाई करना पड़ेगा ना। चलिए तो आप ज्यादा हीट सप्लाई करोगे दैट्स व्हाई वी हैव डिवाइडेड दिस एफिशिएंसी। तो जैसे आप इसको सॉल्व करोगे आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा 300 × 25। चलेगा so you will be getting your correct answer. चलिए तो सभी लोग इसको जो भी आपका आंसर आ रहा है कैलकुलेट करके मुझे एक बार लाइव चैट में बता दीजिएगा विद इन अगले 15 से 20 सेकंड में। जल्दी से बताइए सभी का आंसर आ गया 796.8 एब्सोल्युटली करेक्ट है। चलेगा तो आप कैलकुलेशन करेंगे तो आपका आसानी से आंसर आ जाएगा। मैंने कॉन्सेप्ट बता दिया ऑप्शन ए जो बता रहे हैं सभी लोगों का सही है, ए वाले बिल्कुल सही है, एफिशिएंसी मल्टीप्लाई होगी। चलिए दिस इज द नेक्स्ट वन क्वेश्चन नंबर 49। चलेगा तो यहां पे देखो अच्छा ये आपका सप्लाई गिवन है ना तो वोल्टेज एंड करंट आपको गिवन है
और नेट हीट इनपुट आपको गिवन है, ठीक है? ठीक है, तो यहाँ पे इतना आप सप्लाई कर रहे हो, जो आप सप्लाई कर रहे हो ये थोड़ा उल्टा हो गया। आप देखिए, एक तो होता है हीट रिक्वायर्ड टू मेल्ट और एक होता है हीट सप्लाइड, राइट? तो यहाँ पे आपसे पूछा है कि कितना उसको बेसिकली, ये सम अमाउंट तो लॉस हो जाएगा, तो एक्चुअल में जो उसको हीट इनपुट होगा दैट विल बी, आपसे पूछा है, तो आप यहाँ से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। चलिए, क्योंकि एक्चुअल में आपने इतना सप्लाई किया उसमें से कुछ लॉस हो गया है 85%, तो इतना जो अमाउंट है वो कहां पे गया है, वो आपका वर्क पीस पे आपने सप्लाई किया है। चलिए, इतना सभी को समझ आ गया। राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 49। चलिए, तो जल्दी से ये वाला सॉल्व करके बताइएगा। जो यहाँ पे जो सिंबल है ये देखो, ये जो सिंबल मैं यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, ये जो सिंबल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है ये बताना था आपको। चलिए, तो देखो दिस इज योर फिलेट वेल्ड, सभी को ही पता है। चलिए, ये जो सर्कल वाला है ये स्पॉट वेल्ड है, और ये आपका पैरेलल बट स्क्वायर, ये स्क्वायर बट वेल्ड है। तो डिफरेंट टाइप्स के यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन है। सो दिस इज नथिंग बट योर फिलेट वेल्ड, ये तो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया इस टाइप का क्वेश्चन। चलिएगा, नेक्स्ट इज रिगार्डिंग योर गैस वेल्डिंग। चलिए, तो मैक्सिमम टेम्परेचर यहाँ पे कहाँ होगा इन केस ऑफ योर गैस वेल्डिंग, ये आपको बताना है। चलिए, तो दिस इज अगेन योर पीएसयू क्वेश्चन। राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 50 एंड वी विल बी फिनिशिंग योर 100 क्वेश्चंस राइट नाउ। चलिए, तो मैक्सिमम फ्लेम टेम्परेचर जो है दैट इज अराउंड योर 3200 डिग्री सेल्सियस, और ये जो ज्यादा वाला टेम्परेचर होगा ये किसका होगा, इनर कोन का होगा। चलिए, क्योंकि बाहर वाला कोन पे तो आपका हीट लॉस हो जाएगा ना, उसकी वजह से टेम्परेचर रिड्यूस होगा। करेक्ट ऑप्शन होगा मैक्सिमम टेम्परेचर विल बी एट योर इनर कोन। ये 3200 है, 32,000 नहीं है। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 51। तो ये देखिएगा, गैस वेल्डिंग में ये जो नाइट्रोजन हाइड्रोजन ये सब हम यूज नहीं करेंगे, दीज गैसेस आर नॉट यूज्ड इन योर गैस वेल्डिंग। बाकी में देखिए, बाकी जो गैसेस हैं दैट वी कैन प्रेफर, बट ऑप्शन बी इज योर इनकरेक्ट। चलिए, अगला वेल्डेबिलिटी से रिलेटेड है, तो कार्बन कंटेंट और वेल्डेबिलिटी का रिलेशन तो आपको पता ही होना चाहिए। वट इज द रिलेशनशिप बिटवीन कार्बन परसेंटेज ऑफ कार्बन कंटेंट एंड योर वेल्डेबिलिटी। कार्बन कंटेंट बढ़ाओगे वेल्डेबिलिटी आपका कम हो जाएगा, तो मैक्सिमम वेल्डेबिलिटी पूछा है। ये जो रिलेशनशिप इनवर्स होते हैं ना इनमें, तो जैसे ही आप ये इनवर्स रिलेशन देख रहे हो तो कार्बन कंटेंट आप देखोगे कहां पे मिनिमम है, जैसे आप यहाँ पे मिनिमम देखोगे तो ये आपका मैक्सिमम हो जाएगा, तो इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सभी लोगों का आंसर आ गया, बहुत बढ़िया। चलिए, सो नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 53। सो हाउ मच इज द करंट दैट इज नेसेसरी इन रेजिस्टेंस वेल्डिंग, तो वो तो अभी अभी आपने डिस्कस किया कि करंट का जो वैल्यू होता है वो बहुत हाई होता है किसमें, रेजिस्टेंस वेल्डिंग में, और वोल्टेज का वैल्यू होगा दैट इज कंपैरेटिवली वेरी लेस। तो आप देखोगे कि आपने देखा अभी अभी 10-10 हजार वोल्ट एम्पियर से भी ज्यादा करंट आपको रिक्वायर्ड होगा,
चलिए, तो दैट इज ऑप्शन नंबर सी. चलिए करेक्ट आंसर आपको पता चल चुका है. चलिए नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 54. चलिए नेक्स्ट इज रिगार्डिंग योर थर्मिट वेल्डिंग. अभी अभी हमने डिस्कस किया है थर्मिट वेल्डिंग के बारे में. चलिए तो जल्दी से इसका आंसर बता दीजिएगा, किस किस को पता है. करेक्ट आंसर ट्राई कीजिएगा कि आप सही आंसर बताओ, बिकॉज इट इज योर पीएसयू क्वेश्चन, राइट? दैट इज ऑलरेडी आस्क्ड इन योर पीएसयू एग्जाम्स एज वेल एज इस टाइप किसी ऑलरेडी आ चुके हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ना. चलिए ग्रेट, पुष्कर का आंसर आया, बहुत बढ़िया. तो इट इज योर टाइप ऑफ अ फ्यूजन वेल्डिंग. तो ये सब देखो, वेल्डिंग में आपको बस क्लासिफिकेशन याद रखना है कि कौन कौन सी वेल्डिंग यहाँ पे सॉलिड स्टेट है, कौन कौन सा लिक्विड स्टेट है, इस तरीके से. तो ये जो थर्मिट वेल्डिंग है इट इज योर लिक्विड स्टेट वेल्डिंग ना, तो इसे आप फ्यूजन वेल्डिंग बोल दो. चलिए कहाँ पे यूज होता है, कैसे इसमें थर्मिट मिक्सर, किस किस का थर्मिट मिक्सर में क्या क्या होता है, वो सब हमने क्वेश्चन अभी अभी कर लिए, राइट? नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर 15. तो वेल्डिंग डिफेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन है. तो वेल्डिंग डिफेक्ट्स में देखो, दीज अंडर कट्स आर कोस्ट ड्यू टू, सो वॉट इज द रीजन ऑफ दिस वेल्डिंग डिफेक्ट. सभी लोग ट्राई कीजिएगा बताने का. चलेगा. सो दीज आर कोस्ट ड्यू टू योर एक्सेसिव वेल्डिंग करंट. ऑप्शन नंबर बी इज एब्सोल्युटली करेक्ट हियर. सो करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर बी. ज्यादा करंट पास कराओगे, देर इज द इश्यू, देर इज अ प्रॉब्लम ऑफ योर अंडरकटिंग इन योर वेल्डिंग जॉन. नेक्स्ट इज योर ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 56. चलिए तो यहाँ पे यू हैव टू टेल मी द करेक्ट स्टेटमेंट रिगार्डिंग योर शील्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग. जैसे टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग है, ऐसे शील्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग. GTAW SMAW, इस तरीके से टाइप्स ऑफ वेल्डिंग आप पढ़ चुके हो. इसके रिगार्डिंग आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है शील्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग के रिगार्डिंग. चलेगा तो देखो यहाँ पे साफ साफ देखो लिखा ही हुआ है ना कि शील्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग है. तो यहाँ पे शील्डिंग कैसे हम प्रोवाइड करते हैं, शील्डिंग हम इलेक्ट्रोड जो है उस देयर विल बी अ कोटिंग ओवर द इलेक्ट्रोड. और ये जो जो शील्डिंग है इसका मेन फंक्शन क्या है कि जो भी हमारा आर्क है उसको प्रोटेक्ट करना है ना. चलिए इसलिए जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा दैट इज ऑप्शन नंबर डी, इलेक्ट्रोड के ऊपर जो कोटिंग मटेरियल होगा, चलिए उसको हमें प्रोटेक्ट करना है ना इलेक्ट्रोड को. सो दिस शील्डिंग गैस इज प्रोवाइडेड बाय दिस इलेक्ट्रोड मटेरियल, इलेक्ट्रोड से प्रोवाइड करेगा. नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 56. सो 57 पे पहुंच चुके हैं. ये तो अभी अभी डिस्कस कर चुके हैं. ऑक्सीजन सिलेंडर का जो कलर होता है दैट इज ब्लैक. ये वाला आपका एसिटिलीन सिलेंडर का कलर होता है C2H2 का. चलिए ये तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, मैरून होता है एसिटिलीन का. तो दैट वी हैव डन.
चलेगा, अगला देखते हैं। जो लोग स्टार्टिंग से अभी उनको पता होगा, ये कार्बोराइजिंग फ्लेम वाला भी आपको पता ही है। कार्बोराइजिंग फ्लेम में बेसिकली ऑक्सीजन जो कंटेंट होगा दैट इज योर लेस देन O2 अपॉन C2H4 दैट इज अप्रोक्सीमेटली 0.85 to 95। तो आपको यहाँ पे पता चलेगा राइट, एसिटिलीन का जो क्वांटिटी है वो बढ़ा दोगे तभी तो आपका कार्बोराइजिंग फ्लेम बना ना, ऑक्सीजन कंटेंट कम हो गया। चलिए नेक्स्ट आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 59 है। ये भी हम डिस्कस कर चुके, गैस वेल्डिंग में मैक्सिमम फ्लेम टेम्परेचर कहां पे होता है, तो वो इनर कॉन पे होगा ना, क्योंकि बाहर आउटर कॉन पे तो वहां पे कन्वेक्शन हीट लॉसेज होंगे, जो भी हीट लॉसेज की वजह से आपका टेम्परेचर रिड्यूस हो जाएगा, लेकिन इनर कॉन का जो टेम्परेचर है दैट इज मैक्सिमम, वो हम डिस्कस कर रहे थे ना 3200 डिग्री सेल्सियस के अराउंड। चलेगा, तो ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं ये वाला इस टाइप से क्वेश्चन। टेम्परेचर का रेंज सोल्डरिंग में ये भी हमें पता है, स्टार्टिंग में ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था कि सोल्डरिंग में टेम्परेचर का रेंज क्या होता है। चलिए, तो हमें पता है कि यहाँ पे 400 के आसपास जो टेम्परेचर होगा उससे कम होना चाहिए, ऑप्शन जो होगा दैट इज योर सोल्डर में आपका क्या होता है, दिस इज अलॉय ऑफ लेड एंड टिन दैट इज बेसिकली योर सोल्डर एंड टेम्परेचर जो होगा दैट इज गिवन टू यू। चलिए, सोल्डरिंग में जो आपका फॉर सोल्डरिंग ऑफ ब्रास एंड कॉपर जो फ्लक्स यूज होता है दैट व्हाट फ्लक्स यू आर यूजिंग इन केस ऑफ सोल्डरिंग ऑफ ब्रास एंड कॉपर, ये आपको बता देना है जल्दी से। Right now we are on question number 61. We will be finishing all these questions up to 100 तक finish करना है। चलिए, तो फ्लक्स आप यूज करेंगे यहाँ पे सोल्डरिंग ऑफ ब्रास एंड कॉपर में दैट इज ऑफ जिंक क्लोराइड, सो करेक्ट ऑप्शन जो होने वाला है दैट इज ऑप्शन नंबर ए, दिस इज करेक्ट। चलिए, कार्बोराइजिंग फ्लेम जो कैसे ऑब्टेन होता है, हाउ यू आर गोइंग टू ऑब्टेन द कार्बोराइजिंग फ्लेम, ये तो कॉन्सेप्ट क्लियर है ना कि कार्बोराइजिंग है तो आपको ऑब्वियसली ऑक्सीजन कंटेंट जो है वो कम करना पड़ेगा, एसिटिलीन बढ़ाना पड़ेगा, तो इक्वल नहीं करोगे, देखो इक्वल कर दोगे तो न्यूट्रल फ्लेम हो जाएगा, ऑक्सीजन ज्यादा करोगे तो ऑक्सीडाइजिंग हो जाएगा, तो इसलिए ऑप्शन सी करेक्ट है ना। चलिए, तो ऑब्वियसली ये तो सभी को ही पता है, गैस वेल्डिंग में आपका डिफरेंट टाइप की फ्लेम्स होती है कार्बोराइजिंग और ये सब। चलिए, दैट वी हैव सॉल्व दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, अर्लियर हमने मतलब कर लिया है ये सब। चलिए, सो अभी हम पहुंच गए हैं, राइट नाउ वी आर ऑन 63। तो ब्लेजिंग में आपका जो मेल्टिंग टेम्परेचर होता है फिलर मटेरियल का वो बता दे रहे हैं। चलिए, बहुत बढ़िया, कुछ लोग बी बता रहे हैं, कुछ लोग सी बता रहे हैं, मतलब कुछ लोग डी भी बता रहे हैं, अलग अलग बता रहे हैं। तो ब्रेजिंग में आप देख रहे होगे ना टेम्परेचर आपका यहाँ पे जो पूछा हुआ फिलर मटेरियल के रिगार्डिंग, कि व्हाट इज योर मेल्टिंग टेम्परेचर ऑफ फिलर रॉड, दैट ऑप्शन बी,
इसका एब्सोल्युटली करेक्ट, सभी लोगों ने बी ही बताया, ग्रेट। चलिए तो ब्रिजिंग आपको ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। चलिए और यहाँ पे जो फिलर मटेरियल का जो मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर है दैट इज अबव योर 127 डिग्री सेल्सियस। चलिए लेकिन जो है ये जो बेस मेटल का जो मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर है उससे कम होना चाहिए, ये बात ध्यान रखिएगा। 427 जो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं इससे तो ज्यादा होना चाहिए, किसका, फिलर मटेरियल का, लेकिन जो हमारा बेस मेटल है उसके मेल्टिंग पॉइंट से कम होना चाहिए। चलिए उससे ज्यादा होगा तो फिर फायदा क्या है ना, बेस मेटल के मेल्टिंग पॉइंट से कम होना चाहिए। आप बोलोगे कि ये आपका फिलर मटेरियल का मेल्टिंग पॉइंट है, चलिए तो ये किससे ज्यादा होगा, 427 से, लेकिन ये कम किससे होगा, बेस मेटल के मेल्टिंग पॉइंट से। अगला हमारा क्वेश्चन नंबर 64 आ गया, दैट इज रिगार्डिंग योर लेजर वेल्डिंग। चलिए तो व्हाट इज द करेक्ट स्टेटमेंट रिगार्डिंग लेजर वेल्डिंग। चलिए लगभग सभी लोगों ने बता दिया आंसर, ग्रेट। ऑप्शन बी रूबी रॉड इज एब्सोल्युटली करेक्ट। चलिए तो यहाँ पे लेजर वेल्डिंग के बारे में लिखा हुआ है कि व्हाट इज द एप्लीकेशन ऑफ लेजर वेल्डिंग, कैसे हम करते हैं, इसका थ्योरी हल्का हल्का बताया हुआ है क्या होता है, तो वो सब आपको ऑलरेडी यू आर अवेयर ऑफ लेजर वेल्डिंग। चलिएगा तो लेजर मटेरियल जो होता है दैट इज योर रूबी क्रिस्टल। अगला देख लेते हैं, चलिए नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 65। तो फ्यूजन वेल्डिंग में आपको रेजिडुअल स्ट्रेसेस बताने हैं, किस टाइप के होते हैं। चलेगा बहुत बढ़िया, सभी का आंसर सही आया। चलिए नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 66। यहां पे आपको टिग वेल्डिंग में इलेक्ट्रोड पूछा है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज योर इलेक्ट्रोड का मटेरियल पूछा है बेसिकली, तो वो तो सभी को ही पता है ना, इलेक्ट्रोड यहाँ पे टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग है, नाम से ही पता चल रहा है कि टंगस्टन इलेक्ट्रोड यहाँ पे यूज होगा, राइट। तो दिस इज बेसिकली और मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग सिमिलर है, उसी के सिमिलर है, लेकिन यहाँ पे जो है कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड यूज नहीं होगा, किसमें, टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग में। चलिए और इनर्ट गैस यूज करोगे किसके लिए, शेल्डिंग पर्पज के लिए, ग्रेट। तो सभी को कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए, ऑप्शन बी जो भी बता रहे थे सही है। नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 67। चलिए इफ यू आर परफॉर्मिंग दिस वेल्डिंग ऑपरेशन विद रिवर्स पोलैरिटी देन व्हाट इज हैपनिंग टू योर मेटल डिपोजिशन। So the question is, what happens to your metal deposition if your welding operation you are performing by reverse polarity? Reverse polarity का मतलब वही है ना, direct current electrode positive, DCEP।
यहाँ पे जब रिवर्स पोलैरिटी करोगे तो इलेक्ट्रोड पे ज्यादा होगा हीट, तो आपका यहाँ पे आप देखोगे कि जो मेटल का डिपोजिशन है वो बढ़ जाएगा ना रिवर्स पोलैरिटी, क्योंकि इलेक्ट्रोड पे ज्यादा हीट है। चलिए तो ऑप्शन ए इज एब्सोल्युटली करेक्ट। चलिए नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 68। तो यहाँ पे एंगल से रिलेटेड है कि फॉरहेड गैस वेल्डिंग में कितना एंगल हम रखेंगे, टॉर्च एंगल। सो दिस इज अ क्वेश्चन दैट इज रिगार्डिंग योर गैस वेल्डिंग। और यहाँ पे आपको बता देना है कि टॉर्च एंगल क्या होगा। चलेगा तो साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए 60-70 डिग्री होने वाला है किसमें, आपका फोरहेड गैस वेल्डिंग में, और आपका दूसरा जो यहाँ पे देखो 30-40 डिग्री आपको गिवन है, दैट इज योर एंगल मेड बाय वेल्डिंग रॉड एंड योर टॉर्च दैट मेक्स एन एंगल ऑफ 60 डिग्री विद द प्लेट। दूसरा देखो बैक हैंड गैस वेल्डिंग के केस में, बैक हैंड गैस वेल्डिंग के केस में जो यहाँ पे टॉर्च एंगल होगा दैट इज 40-50 डिग्री। तो दोनों एंगल ध्यान रखिएगा। तो जब भी आप देखो ये वाला जो पार्ट है ये राइट वर्ड या फिर बैक हैंड गैस वेल्डिंग, यहाँ पे तो आप टॉर्च एंगल 40-50 डिग्री, और फोरहेड गैस वेल्डिंग में आपका जो टॉर्च एंगल है दैट इज 60-70 डिग्री विद द प्लेट। तो दोनों एंगल्स आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि ये यदि आपका फोरहेंड वाला आ गया तो बैक हैंड वाला भी आ सकता है। डेटा मैंने बता दिया। चलिए चलेगा नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर 69। तो यहां पे रेजिस्टेंस वेल्डिंग में वोल्टेज पूछा है, तो हमें अभी ये डिस्कस किया था कि रेजिस्टेंस वेल्डिंग में तो वोल्टेज बहुत कम होता है, तो 5 to आपका यहाँ पे देखिए अप्रोक्सीमेटली वेरी लेस वोल्टेज विल बी देयर। करेक्ट आंसर विल बी ऑप्शन नंबर बी। दूसरा देखो रेजिस्टेंस वेल्डिंग में ये हमने डिस्कस कर लिया कि वोल्टेज जो होगा वो बहुत कम होगा लेकिन करंट बहुत हाई होगा, एंड करंट इज वेरी वेरी हाई, ये तो 10,000 एम्पियर के आसपास होगा। आप देखोगे वोल्टेज है ये आपका 5-10 वोल्ट के बीच में होगा, आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई हो जाएगा ना, तो वोल्टेज इज लो करंट इज हाई। नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड कहां पे यूज होता है, अभी डिस्कस किया है। चलेगा जल्दी से बता दीजिएगा। चलेगा कि वेयर वी आर गोइंग टू यूज दिस नॉन, देखो गैस वेल्डिंग करेंगे तो भी आपका कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड यूज होगा, आर्क वेल्डिंग जो भी करो चाहे आप डीसी आर्क वेल्डिंग करो तो भी आपको देखते हो, ये तो आप बचपन से देखते आ रहे हो ना आर्क वेल्डिंग वगैरह, ये सब तो मैकेनिक ये शॉप ये जो भी आपका मैकेनिक की शॉप्स होती है वहां पे, तो ये सब आप देख रहे होगे, वो जो इलेक्ट्रोड यूज करते हैं वो कंज्यूएबल होगा, यहाँ पे भी कंज्यूएबल होगा, तो एक ही ऑप्शन बचा है ना आपके पास। दैट इज योर दिस वन। चलिए तो एलिमिनेट करेंगे तो आपका बिल्कुल आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट आपका 72 है, यहाँ पे आपको मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग के रिगार्डिंग करेक्ट स्टेटमेंट बता देना है। चलिए जो भी लोग अभी लाइव देख रहे हैं वीडियो को तो जरूर वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा जो भी लोग अभी लाइव हैं। चलिए तो वेल्डिंग प्रोसेस में दैट इज योर मिग वेल्डिंग, इसमें आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है।
चलिए, तो मिग वेल्डिंग का जो आपका यहाँ पे ऑपरेशन होने वाला है, बिल्कुल सही बताया, ए ऑप्शन आप, ए कुछ लोग ए बता रहे हैं, कुछ तो लोग बी बता रहे हैं। चलिए तो यहाँ पे बी ऑप्शन इज करेक्ट। तो वेल्डिंग प्रोसेस बाय योर मेटल इनर्ट गैस वेल्डिंग दैट इज कंपैरेटिवली फास्टर देन योर टिग वेल्डिंग, एंड ऑप्शन जो होगा दैट इज योर ऑप्शन नंबर बी, दैट इज करेक्ट। नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 73। यहाँ पे आपको मेल्टिंग एफिशिएंसी बता देना कि व्हाट इज योर मेल्टिंग एफिशिएंसी हियर। चलिए तो ये सब तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, हाउ टू कैलकुलेट मेल्टिंग एफिशिएंसी दैट इज हीट रिक्वायर्ड टू मेल्ट अपॉन योर हीट सप्लाइड। तो देखो हीट रिक्वायर्ड टू मेल्ट कितना है, दैट इज 10 जूल पर mm³। डिवाइड बाय योर हीट सप्लाइड, दिस इज नथिंग बट योर मेल्टिंग एफिशिएंसी। तो जैसे आप इसको सॉल्व करोगे कितना है हीट रिक्वायर्ड टू मेल्ट, दैट इज 10 जूल। व्हाट इज द हीट सप्लाइड, ये आपका करंट है, ये आपका वोल्टेज है। चलिए और एरिया भी गिवन है आपको, देखो तो वी इंटू आई डिवाइड बाई एरिया इंटू वेलोसिटी, और उसमें से कुछ लॉसेज हो जाएंगे तो यहाँ पे एफिशिएंसी से मल्टीप्लाई करेंगे। चलिए हीट ट्रांसफर एफिशिएंसी दैट इज गिवन इज 0.85। तो जैसे आप इसको सॉल्व करेंगे दैट इज 10 डिवाइड बाई, वोल्टेज आपका 20 है, करंट आपका 200 है, एरिया इंटू वेलोसिटी देखो 20 इंटू 5, और इसका एफिशिएंसी जो गिवन है दैट इज 0.85। सो जैसे आप इसको सॉल्व करेंगे यू विल बी गेटिंग दिस योर मेल्टिंग एफिशिएंसी। Once you will solve this, you will be getting your correct answer. चलिए तो ऑप्शन बी आएगा, जो भी आप जब आप सॉल्व करेंगे तो यू विल बी गेटिंग अप्रोक्सीमेटली 29%। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 74। राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 74, एंड जो हमारे जो क्वेश्चन पेंडिंग है दैट आर अप्रोक्सीमेटली 25 क्वेश्चन आर मोर। तो जल्दी से वी विल बी फिनिशिंग इन 20 मोर मिनट्स। देखो यहाँ पे 1 mm प्लेट थिकनेस इज गिवन टू यू, और 0.2 सेकंड्स के लिए यहाँ पे करंट फ्लो कर रहा है। तो कितना यहाँ पे करंट रिक्वायर्ड है ये पूछा है। तो जो भी यहाँ पे देखो हीट जनरेट हुआ है दैट इज नथिंग बट I²RT, राइट। करंट आपका देखो दैट इज योर हाउ मच, ये तो निकालना है ना, रिक्वायर्ड करंट कितना है, ओम। टाइम देखो कितना है दैट इज 0.2 सेकंड्स, और हीट जनरेट कितना हुआ है 1000 जूल। तो यहां से आप करंट का वैल्यू निकालोगे। चलेगा, बहुत बढ़िया। जैसे आप सॉल्व करेंगे यू विल बी गेटिंग ऑप्शन नंबर बी। चलेगा बी वाले बिल्कुल सही है, बेसिक कैलकुलेशन है, I²RT कर देना है, आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट इज रिगार्डिंग योर क्वेश्चन नंबर 75 एंड यहाँ पे आपको जल्दी से बताना है कि फॉर योर रेजिस्टेंस स्पॉट वेल्डिंग में इफ यू आर यूजिंग 1.5 mm थिक स्टील शीट्स तो व्हाट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ करंट फॉर दैट. चलेगा करंट की रिक्वायरमेंट बता दीजिएगा फॉर 1.5 mm थिक स्टील शीट्स. तो सभी को पता है कि जो करंट का जो रिक्वायरमेंट होगा यहाँ पे दैट इज हाई. भाई रेजिस्टेंस वेल्डिंग जब भी हम पढ़ते हैं तो करंट का रिक्वायरमेंट तो ज्यादा ही होता है ना. और हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि जहां भी आप मतलब रेजिस्टेंस वेल्डिंग पढ़ोगे करंट का जो आपको वैल्यू आएगा बहुत ज्यादा आएगा, मतलब 10,000 एम्पियर की अप्रॉक्स. ये जो स्मॉल वैल्यूज ऑफ करंट है दे आर नॉट सफिशियंट क्योंकि आपको वेल्डिंग के लिए हाई अमाउंट ऑफ हीट जनरेट करना है तो उसके लिए करंट को बहुत ज्यादा आपको सप्लाई करना ही पड़ेगा. तो आप मतलब ऐसा याद नहीं करोगे वैसे आप ऑप्शंस को एलिमिनेट करके आइडिया लग जाएगा आपको ये कौन सा सही होगा. चलिए वैसे देखो ये फॉर्मूला भी है तो जब भी रेंज आपको पता चल जाए देखो कि 3937 इंटू T1 T2 यहाँ पे देखो इनकी थिकनेस है और ये थिकनेस देखो दोनों जो प्लेट्स हैं दोनों जो सीट है उनकी थिकनेस 1.5 थी तो आपको एक फेयर आइडिया दे देगा यहाँ से. तो 1.5 प्लस 1.5 करोगे तो अप्रोक्सीमेटली आपको 10,000 से ज्यादा जा रहा है राइट. सो दिस इज मतलब अप्रोक्सीमेट रेंज. फॉर योर वेल्डिंग करंट इन रेजिस्टेंस वेल्डिंग तो बात ध्यान रखिएगा रेजिस्टेंस वेल्डिंग का ही बात हो रहा है. चलिए यहाँ पे आपका ऑक्सी नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 76 पे हम पहुंच चुके हैं राइट नाउ एंड दिस इज रिगार्डिंग योर गैस वेल्डिंग. तो बोल रहे कितना ऑक्सीजन चाहिए एक यूनिट एसिटिलीन के लिए तो आप प्राइमरी रिएक्शन सेकेंडरी रिएक्शन बैलेंस करोगे तब आपको पता चलेगा कि एक यूनिट एसिटिलीन के लिए आपको टोटल कितना ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट है. तो आप देखोगे कि यहाँ पे एक मोल एसिटिलीन के लिए आपको ऑक्सीजन चाहिए 2.5 मोल. जब आप रिएक्शन लिखोगे यहाँ पे प्राइमरी और सेकेंडरी रिएक्शन तब आपको पता चलेगा. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी. तो कंप्लीट कंबसन के लिए यहाँ पे फॉर योर 1 मोल ऑफ योर एसिटिलीन यू रिक्वायर्स 2.5 मोल ऑफ ऑक्सीजन. चलेगा तो करेक्ट आंसर सभी को आ गया नहीं बी नहीं होगा डी होगा ना तो इसलिए करेक्ट आंसर यहाँ पे होने वाला है क्योंकि प्राइमरी के बाद सेकेंडरी रिएक्शन दोनों लिखना होगा क्योंकि ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट आपका प्राइमरी रिएक्शन भी होगा और सेकेंडरी में भी होगा. चलिए ये तो कास्टिंग का क्वेश्चन आ गया मतलब कल हमने डिस्कस कर लिया था ये तो कि मॉल्टन मेटल जो वी आर पोरिंग इनटू द पोरिंग बेसिन तो वो हम क्या यूज कर रहे हैं उसके लिए पोरिंग बेसिन से गेट तक जो पहुंचा रहे हैं तो वी आर यूजिंग स्प्रू फॉर दैट राइट. सभी को कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो ये हम ऑलरेडी कल ही कर चुके थे. और अगला देख लेते हैं दैट इज क्वेश्चन नंबर 78. तो कास्टिंग वाला वो तो हम कल कर चुके थे ऑलरेडी. सो नेक्स्ट इज राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 78. व्हाई द वेल्डिंग ऑफ योर एल्यूमिनियम इज डिफिकल्ट दैट यू हैव टू टेल. तो ये बहुत ही स्टैंडर्ड क्वेश्चन है वैसे कि क्यों डिफिकल्ट है एल्युमिनियम का वेल्डिंग करना. हाँ देखो एल्युमिनियम का जो प्रॉब्लम है वो यही है कि दैट विल फॉर्म अ लेयर ऑफ एल्युमिनियम ऑक्साइड और उसका जो मेल्टिंग टेम्परेचर होगा दैट इज वेरी हाई तो इसलिए उसका वेल्डिंग करना डिफिकल्ट है. तो बिकॉज ऑफ फॉर्मेशन ऑफ अ लेयर ऑफ एल्युमिनियम ऑक्साइड ओवर द सरफेस इट इज वेरी डिफिकल्ट टू वेल्ड. तो इसका जो रीजन हो गया दैट इज
ऑप्शन नंबर डी। डी वाले बिल्कुल करेक्ट है, ग्रेट। सो नेक्स्ट इज राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 79, ग्रेट। विच स्टेटमेंट इज करेक्ट इन योर कोटेड इलेक्ट्रोड आर्क वेल्डिंग? चलेगा। तो ऑप्शन जो है यहां पे पहले करेक्ट आंसर होगा जो कोटिंग हम यहां पे कर रहे हैं, तो रॉड इज गोइंग टू मेल्ट फर्स्ट देन देर विल बी द कोटेड मटेरियल। करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर सी। चलिए ग्रेट। नेक्स्ट यहाँ पे देखो टेम्परेचर यहाँ पे पूछा हुआ है ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम का, तो ये तो हमें ऑलरेडी पता है कि दिस टेम्परेचर इज अराउंड योर ऑक्सीडाइज्ड फ्लेम है ना, सो दैट इज अराउंड 3200 डिग्री सेल्सियस। चलिए एंड नेक्स्ट इज योअर जो पाउडर यूज करते हैं वो तो सभी को पता है, एल्यूमिनियम पाउडर हम यहाँ पे यूज करेंगे थर्मिट वेल्डिंग में। तो ये सब आपका आ चुका है ऑलरेडी। इन योर थर्मिट वेल्डिंग वी आर गोइंग टू यूज विच पाउडर? वी आर गोइंग टू यूज एल्यूमिनियम पाउडर, राइट? और दिस थर्मिट इज अ मिक्सचर ऑफ मेटल ऑक्साइड एंड योअर एल्यूमिनियम पाउडर, ये आ चुका है अभी। और विच ऑफ द फॉलोइंग गैसेज आर यूज इन योवर टंगस्टन इनर्ट गैस? तो इनर्ट गैस कौन कौन सा यूज करेंगे हम यहाँ पे गैस मेटल आर्क वेल्डिंग में? सॉरी, टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग में, टिग में। तो टिग वेल्डिंग में आपको यहाँ पे विच नॉबल गैसेज यू आर यूजिंग? यू आर यूजिंग हीलियम एंड योवर आर्गन, तो दीज आर योवर इनर्ट गैसेज दैट यू आर यूजिंग इन टिग वेल्डिंग, गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग और योर टिग वेल्डिंग। सो दीज नॉबल गैसेस वी आर यूजिंग हियर, हीलियम एंड आर्गन। चलिए सभी का सही है। तो वैसे आप रिलेट कर सकते हो, बाकी भी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन ये वाला होगा, ये सभी आपके गलत है। हाँ चलिए ये बताइएगा, वेल्डिंग पूल में जो मॉल्टन मेटल हम यूज करते हैं तो विच टाइप ऑफ मल्टन मेटल वी आर यूजिंग? तो यहां पे मोल्टन मेटल का पूल कहां पे होगा बताइएगा सभी लोग। वैसे सभी का आंसर आ गया ऑप्शन नंबर ए, इलेक्ट्रोस्टैग वेल्डिंग में देयर विल बी अ पूल ऑफ मोल्टन मेटल दैट यू विल बी यूजिंग, ग्रेट। ये नहीं होगा, करेक्ट विल बी योवर इलेक्ट्रोस्टैग वेल्डिंग। चलिए ग्रे कास्ट आयरन जो है उसका वेल्डिंग के लिए कौन सा ऑपरेशन आप यूज करोगे? विच ऑपरेशन यू आर यूजिंग फॉर योर ग्रे कास्ट आयरन?
सो दिस ग्रे कास्ट आयरन यू आर गोइंग टू वेल्ड बाई योवर गैस वेल्डिंग प्रोसेस एंड द पिच इज हैविंग योर न्यूट्रल फ्लेम. करेक्ट ऑप्शन जो होगा दैट विल बी योर ऑप्शन नंबर ए. चलेगा, दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट. नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 85. राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 85. चलिए बताइएगा, आर्क वेल्डिंग में यहाँ पे जो करंट का वैल्यू है वो कैसे डिसाइड करोगे कि करंट आप कब ज्यादा रखोगे कब कम रखोगे. हाउ यू आर गोइंग टू डिसाइड द वैल्यू ऑफ करंट. चलेगा, जल्दी से बता दीजिएगा इसका आंसर. अभी हमारे 15 क्वेश्चंस आर पेंडिंग. राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 85. सो नाउ वी विल बी फिनिशिंग फ्रॉम 85 टू 100 एमसीक्यूज एंड सो ओनली 15 क्वेश्चंस आर लेफ्ट आउट. सो विद इन नेक्स्ट 10 टू 12 मिनट्स वी विल बी फिनिशिंग दीज 15 क्वेश्चंस एंड वी विल बी कंप्लीटिंग ऑल द 100 क्वेश्चंस. बिल्कुल सही बता रहे हैं. ग्रेट. चलिए तो यहाँ पे देखोगे कि दिस योर ऑपरेशनल वैल्यू जो करंट का दैट विल बी डिसाइडेड बाय योर साइज ऑफ द इलेक्ट्रोड. करेक्ट ऑप्शन इज योर ऑप्शन नंबर डी. अमेजिंग, बहुत लोगों ने सही बता दिया. चलिए नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 86. So this projection welding that belongs to which category that you have to tell me. This projection welding which we are studying here, तो यहाँ पे it is belonging to which category? It is belongs to gas welding, arc welding, pressure welding, resistance welding. ये बताना है. चलेगा, बिल्कुल सही है. सभी लोग हम रेजिस्टेंस वेल्डिंग में ये सब पढ़ते हैं ना, कि लाइक स्टीम वेल्डिंग हम वहां पे पढ़ते हैं, स्पॉट वेल्डिंग पढ़ते हैं, प्रोजेक्शन वेल्डिंग पढ़ते हैं. तो ये सब दीज आर नथिंग बट योर टाइप्स ऑफ रेजिस्टेंस वेल्डिंग, राइट. तो आई होप सभी को फंडा क्लियर है इसका. तो एज इट इज अ टाइप ऑफ प्रोजेक्शन रेजिस्टेंस वेल्डिंग, तो इसलिए करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा दैट इज योर ऑप्शन नंबर सी. ये मिनिमम स्कोर नहीं, अभी तो पहला काउंसलिंग आया है. जैसे ही आप फर्स्ट काउंसलिंग है तो आज मुझे लगता है सीओ एपी का फर्स्ट काउंसलिंग का रिजल्ट आ चुका है. तो आपको बस थोड़ा वेट करना होगा. फर्स्ट काउंसलिंग में क्या होता है कि जो भी एक अच्छे रैंक वालों को मल्टीपल चॉइसेज अलॉट हो जाती है, मल्टीपल कॉलेजेज अलॉट हो जाते हैं. तो आप धीरे धीरे ज्यादा अगले काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करोगे थर्ड में फोर्थ में, तो स्कोर डाउन होगा. अब किस किस ब्रांच के लिए वो ब्रांच टू ब्रांच वेरी करता है, राइट, और आपका कौन सा कैटेगरी टू कैटेगरी वेरी करता है. तो उसके लिए आप मुझे ये जो टेलीग्राम ग्रुप है ना आशीष कौशिक अनअकैडमी, यहाँ पे मैसेज कर सकते हो और अनअकैडमी ऐप पे भी मैसेज कर सकते हो, क्योंकि प्रोफाइल का लिंक इज गिवन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. तो अनअकैडमी ऐप पे भी आप मैसेज करके पूछ सकते हो. चलिएगा, नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 87. तो यदि आपके पास यू आर हैविंग टू स्टील शीट्स ऑफ 0.1 mm थिकनेस, यू हैव टू जॉइन दैम टू स्टेनलेस स्टील शीट्स. सो विच ऑफ द फॉलोइंग इज द बेस्ट मेथड. चलिए बिल्कुल सही है. तो यहाँ पे जो प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग है That is your best suitable method. इसके बारे में देखो यहाँ पे इन्होंने साफ साफ मेंशन भी किया है कि कितना यहाँ पे आपका करंट का रेंज होना चाहिए इन केस ऑफ योर प्लाज्मा आर्क वेल्डिंग, कितना वोल्टेज का रेंज होना चाहिए, तो वो सब भी यहाँ पे बताया हुआ है, राइट. सो करेक्ट आंसर विल बी योर ऑप्शन नंबर डी.
चलिए नेक्स्ट, वी आर राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 88. सो विच इक्विपमेंट डी वी आर यूजिंग फॉर योर आर्क वेल्डिंग. हमारे 12 क्वेश्चंस आर रिमेनिंग फॉर योर वेल्डिंग प्रोसेस से रिलेटेड. उसके बाद कल जो हम करने वाले हैं, कल हम मशीन टूल्स के 100 क्वेश्चंस करने वाले हैं. विल बी फिनिशिंग 100 क्वेश्चंस ऑफ मशीन टूल्स, वो हम कल करेंगे और उसके बाद हम फिनिश कर देंगे. तो इस तरीके से विद इन योर नेक्स्ट 4 डेज, नेक्स्ट मतलब कमिंग 3 डेज, यू विल बी एबल टू रिवाइज योर ऑल द क्वेश्चंस ऑफ PSUs, PYQ of these topics. चलेगा, बिल्कुल सभी का ही आंसर सही है वैसे, डी जो बता रहे हैं. ग्रेट. चलेगा, तो यू आर यूजिंग डीसी वेल्डिंग विद स्ट्रेट पोलैरिटी फॉर योर वेल्डिंग ऑफ योर कार्बन इलेक्ट्रोड, फॉर वेल्डिंग ऑफ मटेरियल बाय योर कार्बन इलेक्ट्रोड. नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 89. सो वाई द वेल्डिंग ऑफ स्टेनलेस स्टील इज डिफिकल्ट, ये आपको बताना है कि वो क्यों डिफिकल्ट है. चलिए, ओनली 10 क्वेश्चन आर रिमेनिंग और अभी आफ्टर दीज 10 क्वेश्चन यू विल बी एबल टू फिनिश ऑल द 100 MCQs ऑफ वेल्डिंग. और इसके बाद जो है कल हम मशीन टूल, उसके बाद फिर आपका कंप्लीट रिविजन होने वाला है मेटल फॉर्मिंग का. सो वी विल बी फिनिशिंग ऑल द टॉपिक्स. चलिए, सभी का आंसर आ गया कि वाई वी आर की स्टेनलेस स्टील में डिफिकल्टी क्यों है. चलिए, सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर सी. चलिए, नेक्स्ट इज योर क्वेश्चन नंबर 90, दैट इज रिगार्डिंग योर बिग वेल्डिंग. आपको पता है अभी अभी हमने डिस्कस किया कि इनर्टिक एसिड यहाँ पे यूज करते हैं, हीलियम यूज करते हैं, आर्गन यूज करते हैं. सो व्हाई वी आर यूजिंग दीज इनर्टिक एसिड्स, व्हाट इज द पर्पज ऑफ दीज इनर्टिक एसिड्स, ये बता देना. चलेगा, सभी को पता है कि यहाँ पे शील्डिंग एजेंट की तरह ये यूज करेंगे, दे विल एक्ट एज अ शील्डिंग मीडियम. एब्सोल्युटली करेक्ट है, बहुत बढ़िया. चलिए अगला देख लेते हैं. नेक्स्ट इज रिगार्डिंग योर क्वेश्चन नंबर 92. चलेगा, तो यहाँ पे देखो, वेल्डिंग मटेरियल्स विच आर हैविंग द थिकनेस लेस देन योर 5 mm, तो उसके लिए आप कौन सा मेथड यूज करोगे, विच गैस वेल्डिंग यू आर गोइंग टू यूज, फोर हैंड, बैक हैंड, स्ट्रेट हैंड, इनक्लाइंड हैंड. चलेगा, यू आर गोइंग टू यूज योर फोर हैंड प्रोसेस जब भी आपका थिकनेस ऑफ द वेल्डिंग मेटल इज लेस देन योर 5 mm, फोर हैंड मेथड दैट विल बी यूज, करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर ए. चलेगा, नेक्स्ट वन.
यहाँ पे आपको बता देना है कि विच ऑफ द फॉलोइंग इज योअर सॉलिड स्टेट वेल्डिंग अमंग दीज ऑप्शन विच इज योअर सॉलिड स्टेट, ये तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं. चलिए बहुत बढ़िया, बाकी लोग भी ट्राई कीजिएगा क्योंकि दिस क्वेश्चन वी हैव डन इन द प्रीवियस क्वेश्चंस. स्टार्टिंग में हमारे ये क्वेश्चन आया था शायद इस टाइप का. आई हैव एक्सप्लेन दिस, बिल्कुल सही है. जो फ्रिक्शन वेल्डिंग का आप बात करेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल बाकी भी है सॉलिड स्टेट के एग्जाम्पल, जैसे फ्रिक्शन है, डिफ्यूजन है, फोर्स वेल्डिंग है, ये सारे सॉलिड स्टेट वेल्डिंग के एग्जाम्पल्स हैं, राइट. सो ये सभी आपको पता होना चाहिए. तो इसलिए जैसे ही आप ऑप्शन एलिमिनेट करोगे, so this one is your example of solid state. So which of the process, right now we are on question number 94 and this question number 94 is your the process that cannot be applied for machining of internal gears. So by which process you are not able to machine internal gears, ye batana hai. So try to answer it. ये आपका एक्चुअली वेल्डिंग का क्वेश्चन नहीं है, बट ये यहां से आ गया क्वेश्चन, तो कर लेते हैं. इट इज बट जो भी क्वेश्चन हैं, दे ऑल आर योर ऑलरेडी प्रीवियस ईयर PYQs दैट ऑलरेडी आस्क्ड इन सम ऑफ दैट हैव ऑलरेडी आस्क्ड इन डिफरेंट एग्जाम्स. चलिए तो देखिए रहे हो यहाँ पे इंटरनल गियर्स जो है दैट कैन नॉट बी मेड बाय हॉबिंग बेसिकली. चलिए तो यहाँ पे बाकी जो भी ऑप्शन है आपके यहाँ पे मिलिंग वाला और वो सब, उनसे आप इंटरनल गियर्स कट कर सकते हो. चलिए तो करेक्ट आंसर होगा दैट विल बी योर हॉबिंग. Next is your question number 95. Sorry, next is what is the purpose of this flux coating on your arc welding? So why you are using this flux coating on your arc welding processes? तो क्या फायदा होगा आपको flux coating से electrode के ऊपर? चलेगा 95 क्वेश्चन पे हम पहुंच चुके हैं, तो सभी लोग ट्राई कीजिएगा व्हाट इज द आंसर ऑफ दिस 95th क्वेश्चन. राइट नाउ वी आर हैविंग ओनली 5 क्वेश्चंस लेफ्ट, 4-5 मिनट्स में हम इसको फिनिश कर देंगे. और अभी उसके बाद 4:30 PM पे स्पेशल क्लास में वी आर हैविंग अ टेस्ट ऑफ योर, और उसमें टेस्ट में जो टॉपिक्स होंगे दैट विल बी योर मशीन डिजाइन, हीट ट्रांसफर, उसका टेस्ट होने वाला है, दैट विल बी इन द स्पेशल क्लास. चलिए तो सारे बेनिफिट ही बेनिफिट होंगे ना यहाँ पे. आप वहां पे फ्लक्स का कोटिंग कर रहे हो इलेक्ट्रोड के ऊपर, तो उससे आपको सारे ही बेनिफिट है. देखो, यू आर गोइंग टू मेंटेन द कंटिन्यूटी ऑफ आर्क, ये पहला बेनिफिट है. आप उसको प्रोटेक्ट कर रहे हो कोरोजन से, इम्प्योरिटीज को रिमूव कर रहे हो, तो ये सारे बेनिफिट है आपके इफ यू आर यूजिंग अ फ्लक्स कोटिंग ओवर इलेक्ट्रोड. So next, right now we are on question number 96 and you have to tell me the correct statement regarding your fusion welding. So in your fusion welding, which type of process is correct? चलेगा सभी लोग ट्राई कीजिएगा क्वेश्चन नंबर 96 आंसर करने का, और सभी लोग कैलकुलेट भी कर सकते हैं कि उन्होंने अब तक कितने क्वेश्चन सही कर दिए हैं. मतलब अभी हम, मतलब हमारे ओनली 3 क्वेश्चन आर लेफ्ट आउट, और उसके बाद आप सभी लोग बताएंगे कि कितने, जैसे हम जो 199 क्वेश्चन कर चुके हैं ऑलरेडी, तो उनमें कितने क्वेश्चन आपके सही हैं वो लोग आप बता सकते हो.
लाइव कमेंट करके चलेगा। तो सभी को पता है यहाँ पे फ्यूजन वेल्डिंग है, यहाँ पे लिक्विड स्टेट वेल्डिंग है, केवल और केवल आप यहाँ पे हीट सप्लाई करोगे, प्रेशर का कोई रोल नहीं है। चलेगा, तो मेल्टिंग इज बेसिकली बाय मीन्स ऑफ ओनली हीट सप्लाइड। चलेगा, सो दिस हीट इज गोइंग टू मेल्ट द बेस मेटल, वो तो बेसिक डेफिनेशन होता है, राइट? यही वेल्डिंग का काम ही है, और डेफिनेटली ऑप्शन ए इज करेक्ट। सो इन दिस योर ओनली हीट इज यूज्ड। चलेगा, तो बेसिक डेफिनेशन आपको पता है। राइट नाउ वी आर ऑन क्वेश्चन नंबर 97। चलेगा, नेक्स्ट आप बताएंगे सभी लोग क्या आंसर आ रहा है। प्लास्टिक्स को वेल्ड कर रहे हैं, बोल रहे प्लास्टिक्स कैन बी वेल्डेड, पॉसिबिलिटी पूछ रहा है, बाय विच ऑफ द फॉलोइंग वेल्डिंग प्रोसेस। चलेगा, सभी का आंसर आ जाने, सभी बता दीजिएगा। अभी हम 97 पे हमारे 3 क्वेश्चन पेंडिंग है, और देखिए हम ऑलरेडी 96 क्वेश्चन प्रैक्टिस कर चुके हैं वेल्डिंग के, और कल भी हमने 100 क्वेश्चन कास्टिंग के प्रैक्टिस कर दिए थे। कल हम 100 क्वेश्चन प्रैक्टिस कर देंगे मशीन टूल के, सारा कवर हो जाएगा आपका रिविजन, और फिर कल हम प्रैक्टिस कर देंगे, उससे नेक्स्ट डे हम मेटल फॉर्मिंग के 100 क्वेश्चन प्रैक्टिस कर देंगे। सो इन दिस वे दैट विल बी वेरी हेल्पफुल। बहुत बढ़िया, तो अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग दैट इज हेल्पफुल, दैट कैन बी यूज्ड बेसिकली फॉर योर वेल्डिंग ऑफ प्लास्टिक्स। चलिए, तो यहां पे देखो, इन योर अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग दैट इज योर टेक्निक फॉर ज्वाइनिंग सिमिलर एज वेल एज डिसिमिलर मेटल वर्कपीस। चलिए, और यहाँ पे जो वेल्ड फॉर्मेशन होता है वो दैट इज ड्यू टू योर अल्ट्रासोनिक में ड्यू टू एक्सटर्नल प्रेशर, और यू कैन से ड्यू टू योर अल्ट्रासोनिक वाइब्रेशन। So these are the energies which are responsible for the weld formation. चलिएगा, सभी को समझ आ गया। तो plastics can be welded by your ultrasonic welding. Next we are on question number 98. चलिए, सभी लोग बताएंगे क्या आंसर आ रहा है क्वेश्चन नंबर 98 का। चलिएगा, तो नेक्स्ट यहाँ पे आप देख ही पा रहे होंगे कि आर्क इन द आर्क वेल्डिंग इज क्रिएटेड बाय, सो यहाँ पे द करेक्ट इट इज ऑल्सो अ प्रीवियस ईयर पीएसयू क्वेश्चन, दैट इज क्रिएटेड बाय योर कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस। चलिएगा, नेक्स्ट इज 99th, दिस इज अवर लास्ट क्वेश्चन। चलिएगा, यहाँ पे सभी को बता देना कि क्या आंसर होने वाला है, उसके बाद आप सभी लोग कैलकुलेट भी कर लीजिएगा कि कितने क्वेश्चन आपके सही हो चुके हैं अभी तक, और कैलकुलेट करके वो भी आप सभी लोग बताएंगे लाइव चैट में। और वीडियो को यदि आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। चलेगा, हार्ड जॉन क्रैकिंग जो है यहाँ पे, चलिए तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे होने वाला है व्हाट। बहुत बढ़िया, सभी लोगों का आंसर आ रहा है सी, एब्सोल्युटली करेक्ट। आप देख पा रहे हो यहाँ पे दिस योर लो अलॉय स्टील में जो हार्ड जोन क्रैकिंग होता है, हार्ड जोन क्रैकिंग इन योर लो अलॉय स्टील दैट इज ड्यू टू योर वेल्डिंग एंड इट इज योर रिजल्ट ऑफ अब्जॉर्प्शन ऑफ हाइड्रोजन। ड्यू टू योर अब्जॉर्प्शन ऑफ हाइड्रोजन गैस दिस जोन इज गोइंग टू बी फॉर्म्ड, दैट इज योर हार्ड जोन क्रैकिंग। चलेगा, ऑप्शन बी हाइड्रोजन इम्ब्रिटलमेंट वाला ही केस है ये। आप सभी आज देखिएगा टेस्ट जो आपका 4:30 PM पे होने वाला है। अभी जो भी लोग देखिए लाइव हैं, अभी आप ये इस क्वेश्चन का आंसर जरूर बताएंगे कि हाउ मेनी क्वेश्चन आर करेक्ट आउट ऑफ 100, और आप ये बता सकते हो कि कितना आप अटेम्प्ट किए, मतलब टोटल क्वेश्चन हाउ मेनी आर करेक्ट और डिवाइड बाई हाउ मेनी यू हैव अटेम्प्टेड, राइट? तो इस तरीके से आप बता सकते हो सभी कमेंट करके। यू कैन डू कमेंट इन द लाइव चैट कि हाउ मेनी आर करेक्ट एंड हाउ मेनी यू अटेम्प्टेड। अभी जो हमारा टेस्ट होने वाला है दैट इज एट 4:30 PM, दैट इज योर टेस्ट
इन योर स्पेशल क्लास एंड इन दिस स्पेशल क्लास टेस्ट वी विल बी हैविंग अ वेरी अमेजिंग टेस्ट टुडे फॉर योर बार्क IGCAR जो आपका न्यू फॉर्म निकला हुआ है इसरो ESC इस सभी के लिए जो टेक्निकल टेस्ट है आपका टेक्निकल टेस्ट आपका अभी 4:30 PM पे स्टार्ट होगा उसमें जो सब्जेक्ट रहेंगे दैट विल बी फर्स्ट टेस्ट विल बी फॉर योर मशीन डिजाइन सेकेंड टेस्ट विल बी फॉर योर हीट ट्रांसफर सो दीज आर द टू टेस्ट वी आर हैविंग इन योर स्पेशल क्लास एट योर 4:30 PM आई विल बी स्टार्टिंग आफ्टर हाफ एन आवर चलेगा तो जितेश कल इसी टाइम देखिए टेस्ट का जो हमारा टाइमिंग होगा यूट्यूब का अभी आप देखेंगे कि ये जो टेलीग्राम ग्रुप है इस पे मैं सारा अपडेट मिल जाता है 1:30 PM पे ये जो आपका 100 क्वेश्चन हम प्रैक्टिस कर रहे हैं ये आपका चलता रहेगा अभी चलिए ये पूरा मैन्युफैक्चरिंग अभी हम इससे फिनिश कर देंगे क्वेश्चंस की हेल्प से और उसके बाद आपका 7 PM पे हीट ट्रांसफर हमारा चल रहा है 7 PM पे और स्पेशल क्लासेस में आपका जो टेस्ट होता है दैट इज एट 4:30 PM और मॉर्निंग में 11 AM पे आपका नॉन टेक्निकल का टेस्ट होता है वो आपका स्पेशल क्लास में होता है और उसके लिए आपको अनअकैडमी ऐप पे फॉलो कर लेना है अनअकैडमी ऐप पे माय प्रोफाइल इज गिवन टू यू इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देखेंगे तो आपको वहां पे अनअकैडमी का प्रोफाइल मिल जाएगा वहां से आप फॉलो करेंगे तो ये जो भी क्लासेज हो रही है इनके आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे चलेगा इसके अलावा देखिए यू कैन रजिस्टर ऑन अनअकैडमी बाय यूजिंग द सेम कोड आशीष के वंस यू विल रजिस्टर यू कैन अनलॉक ऑल द फ्री रिसोर्सेज अवेलेबल ऑन अनअकैडमी बाय यूजिंग द सेम कोड लाइक स्पेशल क्लासेज यू कैन अनलॉक बाय यूजिंग द सेम कोड इसके अलावा इफ यू आर प्लानिंग टू टेक सब्सक्रिप्शन यू कैन मैसेज मी ऑन अनअकैडमी यू कैन इनरोल बाय यूजिंग द सेम कोड फॉर मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट लीड गेट टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा फॉर ऑल आवर अपडेट्स इसके अलावा देखिएगा आशीष कौशिक अनअकैडमी ये टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेस्ट का ये जो आज का PDF है ये मिल जाएगा ग्रेट इसके अलावा YouTube चैनल जो है इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा दैट विल बी योर वेरी हेल्पफुल बिकॉज 7 PM पे सेशन अभी होगा आपका हीट ट्रांसफर का 4:30 PM पे जो हम डिस्कशन होगा दैट विल बी अवर स्पेशल क्लास में टेस्ट होने वाला है एंड टॉपिक्स विल बी 4:30 PM पे मशीन डिजाइन प्लस योर हीट ट्रांसफर इसका टेस्ट होने वाला है थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग दिस सेशन थैंक्स अ लॉट